future. And I'm Amardev Singh, Assistant Professor in Entrepreneurship Development and Industrial Coordination Department at NIEEE at Chandigarh. I'm BTech Electronics, and then I'm a Management Graduate MBA. I did MBA in IT Networking from Thapa University, Patiala. And then I'm presently pursuing PhD also in Business Management. And I have worked with both industry and academia, and one institute of, in the domain, working in the area of public administration also. And I work with Deviate Jalandhar, NIT Jalandhar, your Thapa University as a teaching associate, then Guru Nanak Dev University Regional Campus as a part-time faculty, then Research and Training Associate at Mahatma Gandhi State Institute of Public Administration, Punjab. And through this session, I have attempted to put all the observations around us that all of us must have seen in part and parcels, but we have not put it together. So I have attempted to put my observations in this context, because in today's environment, I see this green information technology as a theme to be focused upon for us having a sustainable future. Okay, are all centers with me? Desh Bhagat Group, are you with me? Yes, sir. Okay, and your Mewar Center, Center at Mewar? Center at Mewar? Okay. Are you with us? Okay. Kite? Yes, sir, we are here. Okay. Sorry. Okay. When we see the term, word, green information technology, what do you feel it would be about? Can any participant from any center share what it can be about, green information technology? It's about use of less use of paper and more use of emails and all. We should electronic media, more use of electronic media rather than paper and okay. That's saving it. The environment, saving the environment is okay. Saving the environment. Okay. Any other response from any other participant? What green information technology would be about or can be about? Any other participant? Any other center? Okay, I accept your attribute, the factor you have said. It is about eco-friendliness or environment friendliness. But one perspective you have shared is saving the paper and the more use of electronic devices. But here, I would share with you, it is about two aspects. One is green information technology. Har cheez ke do pehlu hote hain. Coin ke bhi do hote hain, heads and tail. In the same way, any innovation, any technology has two sides to it. One can be the positive and the second can be the negative. अभी हमने हमारे वन ऑफ द पार्टिसिपेंट्स की मैं आई वुड से इट इज अ परसेप्शन हमने शेयर किया कि इट इज एक चीज ठीक है पेपर रिडक्शन से एनवायरनमेंट सेव होगा बट वी से इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस को यूज करके भी हम एनवायरनमेंट सेव कर सकते हैं बट देयर इज अनदर परसपेक्टिव ऑल्सो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस एनवायरनमेंट को पोल्यूट भी कर रहे हैं यहाँ पे सम ऑफ द पार्टिसिपेंट में से इट मे बी अबाउट ई वेस्ट बट आई से इट गोज बियॉन्ड द ई वेस्ट ऑल्सो For example, I would start with the example of an electric press. What is the power rating of an electric press that we use for ironing our clothes? What is the power rating from any of the centers? Any of the centers? What is the power rating, kilowatt hour rating of an electric press? How much? How much? Okay, I would say for an orbit press, agar unki hum reading dekhe, it is 1.2 to 1.5 kilowatt hour. Means 1.2 to 1.5 kilowatt. It is in hours, means
और ईच आवर एक घंटे के लिए हम एक इलेक्ट्रिक प्रेस यूज करें, इट मीन्स इट विल कंज्यूम 1 kW ऑफ इलेक्ट्रिसिटी. तो अगर मैं नॉर्मल प्रेस की बात करूं, से लो वॉटेज वाली भी, अगर इफ आई कंसीडर इट टू बी 600 watts ओनली, इट मीन्स 0.6 kW hour. मीन्स इफ वी यूज एन इलेक्ट्रिक प्रेस फॉर 1 hour, इट्स पावर कंजम्पशन विल बी 0.6 kW. एंड फॉर हाउ मच डेज and we use an electric press, how many hours or minutes in a day and how many days in a year? Can anybody give a rough estimate? Kitne dino ke liye hum karte hain use? From Deshbhakt group? Or how much time you use an electric press for ironing your clothes in your home? Any of the participants? Hello. Haan ji ma'am. I think 20 minutes per day is the normal usage, and it might vary. It might vary. 20 minutes is the normal usage. If we consider it 600 watt multiply by 20 upon 60, so we get 300 watts. Means 0.3 kilowatt in a day. 600 watt multiply by 20 upon 60. 2, 3 is a 6 and 3, 2 is a 6. Means 200 watt. If 600 watt means 200 watts, means 0.2 kilowatt in a day. And for a normal, I am sure in a year, if we consider average used to be 200 days. So it means 0.2 into years 200. It gives us around 0.2 into 200 means around 40 kilowatt in a year. 40 kilowatt in a year. And if we multiply it by per unit rate of electricity, we can get that amount of electricity bills, our money that we are spending on payment of electricity bills that we have consumed because of electric press. Now I consider the case of an electric desktop. What is the power rating of an electric desktop? Power rating of an electric desktop, anybody from electronics domain at any of the center or computer science engineering? What is the power rating of an your desktop computer? What is the power rating? Okay, it is for an Energy Star rated. रेटिंग्स होती है कंप्यूटर की. फॉर एन एनर्जी स्टार रेटिंग रेटेड कंप्यूटर इट वेरीज फ्रॉम 250 watts टू 450 watts. बट वेन वी कंसिडर अवर नॉर्मल डेस्कटॉप दैट वी यूज इन अवर होम्स एंड इन अवर ऑफिस इन्वायरमेंट्स, देयर पावर रेटिंग वेरीज फ्रॉम 500 to 700 watts. एंड इफ आई कंसिडर द 600 watts एज एन एवरेज रेटिंग ऑफ अ डेस्कटॉप, मीन्स 0.6 kW, मीन्स if we use a desktop for 1 hour, it will consume 0.6 kilowatt of electricity. But if we I consider the uses, I am sure in private universities and academic institutions, we are using it for approximate 6 to 8 hours. And in governmental offices, it use must be around 4 hours in a day. And agar IT companies ki baat karun, it goes up to 24 hours in shifts also. So if I consider 600 watts as an average, means 0.6 kilowatt multiply by 10 hours in a day. It means 6 kilowatt in a day. And do we give a holiday to our desktop computer? Kya hum usko chutti dete hain? I am sure no. Agar hum ghar pe hain, to we are using our desktops at our homes, laptops at our homes. Our sisters, brothers, our youngsters, they are using it. So if it means, agar main 10 hours ek desktop ki uses rakhun, it means 600 watts in a day, 0.6 kilowatt in a day. Agar 300 days mein se main usko use 365 days mein se 300 days bhi consider karun average, so it means its power consumption goes to your 6 kilowatt into 300, means 1800 kilowatt. So have you compared ki ek press jo hai wo 45 se 60 kilowatt hamari ek saal mein consume karti hogi. बट जब मैं एक डेस्कटॉप की बात करूं तो इट इज कंज्यूमिंग योर 1800 किलोवाट्स इन अ ईयर एंड इट इज सेवरल नंबर ऑफ टाइम्स ऑफ
electricity that we are consuming because of our electric press. तो जब हम घर में electric press on करते हैं, iron करते हैं close, तो हमारे मम्मी पापा हमें कहते हैं कि बंद कर दो इसको जल्दी, ये बिजली बहुत खाएगी. बट क्या हम अपने ब्रदर सिस्टर्स को जहाँ खुद ये एनालाइज करते हैं कि एक डेस्कटॉप जो हमारे घर में चल रहा है, इट इज फॉर हाउ मच टाइम वी आर यूजिंग इट एंड हाउ मच इलेक्ट्रिसिटी इट इज कंज्यूमिंग. आई एम श्योर वी हैव नॉट थॉट फ्रॉम दिस पर्सपेक्टिव. एंड व्हेन आई से ग्रीन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इट हैज टू पर्सपेक्टिव्स टू इट. वन इज रिड्यूसिंग द इम्पैक्ट, नेगेटिव इम्पैक्ट ऑफ IT peripherals and electronic peripherals themselves itself on the environment. एक चीज है कि जो हमारे desktops, laptops, printers, machine, electronic devices, इनका impact जो environment पे है उनको कम करना. And second perspective is जो सर ने share किया था, one of the participants, कि it is to use the IT for reducing the impact of other activities on the environment, other business activities, business processes. ट्रेनिंग एक्टिविटीज ऑन द एनवायरमेंट. तो हमारे पास दो पर्सपेक्टिव है आईटी के. एक तो है कि आईटी का इम्पैक्ट जो एनवायरमेंट पे है उसको कम करना, एंड सेकेंड इज आईटी को यूज करना इस वे में कि हमारे जो अदर एक्टिविटीज हैं लिविंग की, नी हमारे प्रोफेशन की, उसका इम्पैक्ट जो है एनवायरमेंट पे उसको कम करना. तो आगे उसी एग्जाम्पल को मैं एक्सटेंड करता हूँ. What is the major source of electricity production in India? What is the major source? Can anybody share? It is? Okay. There are thermal, wind, hydro, nuclear, all these are sources. And if I consider, say 60 to 70% of our electricity is produced from thermal sources. And for each amount, it is from thermal sources कैसे बनेगी, coal को burn करके. And for each unit of coal burn, there is certain centimeter cube of carbon dioxide that is being added to the environment. And अगर जो हमारा kilowatt hour निकला है, अगर multiply by per unit rate of electricity करूँ तो मेरे को bill मिल जाता है कि electric press जहाँ desktop के कारण कितना electricity bill आ रहा है. But if we multiply those kilowatt hour जो हमारी कंजम्पशन हुई है इन अ ईयर ऑफ इलेक्ट्रिक प्रेस और डेस्कटॉप कंप्यूटर, अगर उसको मैं 0.6 फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दूं, इट विल गिव अस दैट कंपोनेंट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी दैट इज बीइंग प्रोड्यूस्ड फ्रॉम थर्मल सोर्सेज. 0.6 से मल्टीप्लाई करूं, इफ आई मल्टीप्लाई इट बाय 0.6, तो हमें वो पार्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी मिल गया हमारा, मीन 60 किलोवाट. और अगर हमने बात किया 1800 किलोवाट मल्टीप्लाई बाय 0.6, इट गिव्स अस दैट किलोवाट of our desktop that are being produced from thermal sources. And for each unit of coal burned, there is certain, for each unit of kilowatt hour produced, there is certain amount of coal burned and certain cc of CO2 emitted to the environment. So, agar main us factor se multiply karun, so we can get that component of CO2 that we are adding to our environment because of our electronic peripherals. So, this example I took to highlight the importance of this session, this theme, green information technology. Okay. The main thrust of this session is to bring forward a comprehensive view of our choices and decisions pertaining to ICT and related peripherals in relation to our natural environment. जो हमारे इसमें अकेली technological use नहीं आती, हमारे डिसीजंस, इंडिविजुअल हैबिट्स, दे आल्सो प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल. हमारी अवेयरनेस, हमारा नॉलेज लेवल एंड ऑब्जर्वेशन, अबव ऑल इज द ऑब्जर्वेशन. हमारे पास सब कुछ है, हमने बहुत अच्छी स्टेटमेंट सुनी होगी, टेक्नोलॉजी बिकम्स ऑब्सोलीट एवरी 2 years. हैव वी लिसन टू दिस स्टेटमेंट? आई हैव लिसन. कई न्यूज़पेपर्स में, कई मैगजीन में, कई टीवी चैनल्स में सुनते हैं कि टेक्नोलॉजी इज चेंजिंग एट अ वेरी फास्ट पेस and it is becoming obsolete every 2 years. एक डेस्कटॉप कंप्यूटर है, आपको 2 साल के बाद नया चाहिए. But have we thought of where, what are the negatives if we replace those desktops without our rational approach? No. What is the population of India? What is the population of India? It is a billion plus, 130 crores, around 130 crores. And what do you think?
what chunk of population may be having mobile phones? इतने लोगों के पास मोबाइल फोन होगा एंड रफ एस्टिमेट फ्रॉम एनी ऑफ द पार्टिसिपेंट्स 80% ओके हाउ मच 80% और 50% 80% यू से ओके 80% अगर कंसीडर कर रहे हैं बट मैं 20% की बात करता हूँ इफ आई से एक घर में चार मोबाइल फोन हैं डेफिनेटली एक घर में तीन से चार हैं बट मैं कंसीडर करता हूँ 20% अगर 20 crore की बात करें मोबाइल फोन की तो अभी हम सब मोबाइल फोन्स तो यूज कर रहे हैं हैव वी थॉट ऑफ कि वेयर द ई वेस्ट अराइजिंग बिकॉज ऑफ दोज मोबाइल फोन्स विल गो वेयर इट विल बी डंप नो वी हैव नॉट थॉट एंड इफ विद सच गुड एजुकेशन लेवल्स वी आर इंजीनियर्स वी आर एम टेक्स वी आर PhDs मोस्ट ऑफ अस आर मैनेजर्स ऑल्सो एंड इफ वी आर नॉट थिंकिंग विद सच इंटेलेक्चुअल पर्सनैलिटीज वी आर नॉट थिंकिंग अबाउट these parameters, these negativities and these the positive or rational basis to use the technology, then how can we think of our rural brothers and sisters residing in the villages, residing in the developing or underdeveloped areas to think of these things? It means we are leading our society to a pitfall. So, abhi to kya ho raha tha, jo developed countries hain, developed countries अपना e-waste developing countries में under certain arrangement trading arrangement dump कर देती थी landfill sites उनकी इंडिया में होती थी चाइना में होती थी but हमने ये सोचा कि हमारी population हम कह रहे हैं कि the rate of growth of our population इंडिया और चाइना का बहुत है but हमने ये सोचा कि जो हमारी use से e-waste होगा वो कहाँ जाएगा America we can think of America can dump their waste to the third world countries But where the e-waste arising out of our use, the use of our peoples, our citizens will go, we have not thought of. So this is the right time that the technology and our rash decisions, they should be in line to the natural environment. Otherwise, the situation is going to come that will be very tough to control. हम यहाँ पे ही मैं एक और बात करता हूँ आपके साथ green revolution की. तो ग्रीन रेवोल्यूशन कब आया था व्हेन डिड द ग्रीन रेवोल्यूशन टुक प्लेस ग्रीन रेवोल्यूशन कब आया एनीबॉडी एनी फ्रॉम वन फ्रॉम द पार्टिसिपेंट्स ग्रीन रेवोल्यूशन कब आया था ओके इट वाज इन 1960s एंड द रीजन दैट वी that we needed a green revolution at that time was India was suffering from the problem of hunger and starvation. So, us time ke jo scientists the, unhone insecticides aur pesticides ka use ko introduce kiya. So, unko awareness thi ki usme certain amount of aise harmful chemicals hain ki jo ki human consumption ke liye unfit hain. Agar wo human body mein enter honge वाटर टेबल में एंटर होंगे तो दे विल क्रिएट डिजीजेस जो डिजीजेस इनक्यूरेबल हो सकती है बट वो उन्होंने पर यूनिट में उनका लिमिट फिक्स रखा था बट व्हाट आवर फेलो ब्रदर सिस्टर फार्मर्स डिड दे यूज दोज इंसेक्टिसाइड्स एंड पेस्टिसाइड रिपीटेडली टिल नाउ वी आर कंज्यूमिंग द प्रोडक्ट्स दैट आर प्रोड्यूस्ड बाय द यूज ऑफ इंसेक्टिसाइड्स एंड पेस्टिसाइड तो वो जो 1960 में से 2010-12 तक जो हमारा 53 years इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड रिपीटेडली यूज हुआ उसका इम्पैक्ट क्या आया हमारा जो वाटर टेबल है वो पोल्यूट हुआ हमें कैंसर की प्रॉब्लम आई एंड हम बठिंडा रीजन की बात करें तो एज पर UNDP यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम UNDP स्टडी आई इंटरेक्टेड विद वन ऑफ द पर्सन ही वॉज वर्किंग विद PDI एंड वर्क विद UNDP ऑन अ सर्टेन प्रोजेक्ट रिगार्डिंग कैंसर ट्रीटमेंट He was saying Bathinda is on the 7th number with the patients within the number of patients suffering from cancers in whole Asia. Asia mein 7th number hai, but our governments do not admit it. They do not admit it. And cancer ka reason kya hai? I have seen at where I was staying, one of my friends jo mere saath stay kar raha tha, unke gaon se ek uncle aaye, to unko cancer tha.
तो मैं उसने एक दिन मेरे को कहा कि अमर यू कंपनी देम टू द हॉस्पिटल इन मोहाली जहाँ पे उनका इलाज चल रहा था ट्रीटमेंट चल रहा था. तो व्हेन आई विजिटेड ओवर देयर तो व्हाट आई सीन कि जो डॉक्टर ने दवाई रिकमेंड किया था वहाँ पे मेरे अनदर फ्रेंड की सिस्टर थी शी वॉज इन फार्मेसी डिपार्टमेंट. तो मैंने सिस्टर वहाँ पे मिले तो मैंने इनको कहा कि ये अंकल हमारे नोन है तो आप डायरेक्टर आप डॉक्टर को कहना कि थोड़ा इनका अच्छे से गाय ट्रीटमेंट करें. तो उन्होंने एक दवाई दिया तो उन्होंने कहा कि भैया ये दवाई आप चेंज करवा दो. व्हेन आई विजिटेड टू अ मेडिकल शॉप इन मोहाली रीजन तो वो दवाई का कॉस्ट था जो वापस हुई 3000 एंड जो उसके बदले में न्यू दवाई उन्होंने इशू दिया मेडिसिन दिया इट कॉस्टेड 27000 10 मिलीग्राम सॉल्ट 1 mg के 10 सॉल्ट थे एंड वो उनकी कॉस्ट थी MRP थी 27000 रुपये. एंड जब मैंने उनसे उन्होंने उसको नेगोशिएट डाउन किया तो उन्होंने कहा कि यू पे 20000 रुपये. बट मेरे माइंड में एक प्रश्न थी कि ऐसा क्या डॉक्टर पहले मिसगाइड कर रहा था या अब मिसगाइड कर रहा है कि जो दवाई रिटर्न हुई है वो तो 3000 की हुई है जो नई दवाई आ रही है वो 20000 की आ रही है. तो आई कॉल्ड अप माय सिस्टर आई कॉल्ड हर कि मेरे को ये बता कि ये दवाई पहले डॉक्टर मिसलीड कर रहा था कि अभी कर रहा है. तो शी सेड कि भैया सॉल्ट का नाम बताओ. आई टोल्ड हर द नेम ऑफ द सॉल्ट. तो शी सेड ये सॉल्ट महंगा ही आता है तो कहते आप नेगोशिएट करो कि हम उस हॉस्पिटल से आए हैं तो डिस्काउंट वो देंगे आपको. मैंने मेडिकल शॉप से फिर बात किया. मैंने उनको कहा कि सर आई एम फ्रॉम दैट हॉस्पिटल दे से डिस्काउंट इज बीइंग ऑफर्ड टू अवर कस्टमर्स. तो दे सेड फिर उसने कैलकुलेटर से कैलकुलेट किया मेडिकल शॉप वाले ने ही सेड पे मी 15000 15000 रुपया दे दें. बट पॉइंट आई विश टू हाईलाइट कि जो 27000 दवाई का MRP था वो 20 में दे रहा था वो 15000 में आया. तो आंटी जिन आंटी को मैं कंपनी कर रहा था उन अंकल की वाइफ को उन्होंने मेरे को ब्लेसिंग्स देना शुरू कर दिया कि आपने मेरे 5000 सेव किए. बट देयर वाज नो गुड फीलिंग इन मी. मेरे को अच्छा नहीं लग रहा था क्योंकि उनका एक हफ्ते में 1.5 लाख लग रहा था दवाइयों पे एंड इंजेक्शन पे एंड ट्रीटमेंट ऑफ दैट कैंसर. तो मैं आपको क्या हाईलाइट करना चाह रहा हूँ कि एक जो इंसेक्टिसाइड एंड पेस्टिसाइड की जो रिपीटेड यूज थी. मैंने अंकल से पूछा आप हेल्थी देखने में तो बहुत अच्छे हैं कि आपको क्या लगता है आपको कैंसर क्यों होगा. तो ही शेयर्ड कि जब मैं दवाई डालता था अपने फील्ड में तो मैं उसको मुंह से ढक्कन खोल देता था. आई यूज्ड टू सिंग हम तो जेट हैं तो हमें क्या होगा. बट द फर्टिलाइजर्स इंसेक्टिसाइड केमिकल्स विल नॉट सी कि तो आपका पोजीशन क्या है आपका कास्ट क्या है आपका कलर क्या है. तो मैं कह रहा हूँ कि जो इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड हम यूज कर रहे हैं उनके कारण इतना कैंसर का प्रॉब्लम आया है. एंड अदर मैं पर्सन जो PGIE में यंग रिसर्चर्स हैं उनसे बात किया तो दे से 4 years अर्लियर दे आउट ऑफ 100 4 to 5 persons वर कमिंग दे वर सफरिंग फ्रॉम कैंसर. बट इन टूडेज सिनेरियो आउट ऑफ 100 20 to 25 persons आर रिपोर्टिंग पॉजिटिव फॉर द कैंसर. तो मैं आपके सामने ये प्रपोजिशन रख रहा हूँ कि ये conditions तो कैंसर की प्रॉब्लम तब आई जब हमारे villages में fertilizer यूज हो रहा था. बट आपने ये सोचा जब आपका कैडमियम क्रोमियम आपकी डेस्कटॉप कंप्यूटर लेड आपकी मोबाइल फोन्स में उनकी बैटरीज में है जब वो आपके बाहर एनवायरनमेंट में आएगा तो क्या किस तरीके की बीमारियां आएंगी और किस तरीके की सिचुएशन होगी. वी हैव नॉट थॉट ऑफ अगर 20 करोड़ मोबाइल की बात करें अगर 80% की बात करें 80 करोड़ मोबाइल तो क्या आप उनको गाँव में डंप कर सकते हैं. वी कांट डंप तो कहाँ जाएंगे वो. दे विल गो टू द कॉर्नर ऑफ योर स्ट्रीट आपकी किसी स्ट्रीट के गली के नुक्कर पे पड़े होंगे कहीं पे आपका ओपन स्पेस है वहां पे पड़े होंगे. तो अगर वो इट विल रेन एंड जो केमिकल्स है इट विल गो डाउन टू द वाटर टेबल एंड इट विल पोल्यूट द वाटर एंड द डे नॉट जो कैंसर और ये प्रॉब्लम हमें विलेजेस में मिल रही थी हमारी फूड फ्रूट्स कंजम्पशन के कारण आजकल हमें आजकल सिटीज में भी मिल रही है. बट जो हमारी use of electronic products and IT they will act as a catalyst to further deteriorating this situation. So I say कि ये हमारे लिए right time है कि हम अपनी use को define करें decide करें कि हमें हमारा use किस components को electronic devices में को किस way में use करना है और कैसे discard करना है. That I say here. And our next presentation will, throughout the next presentation, we will discuss, cover small different perspectives, terminologies, and also small initiatives
then that we can take staying in our professions, teaching profession, in our academic institution. So when we start with the information technology, first we have introduced that theme, then we will discuss terminology, then we will attempt to define green IT, then we will cover different perspectives of green IT, then we would attempt to highlight green IT potential and link it to the information technology product life cycle. Then we will attempt to view each phase of IT product life cycle from a green lens. So, given the penetration of the ICT peripherals in our homes and the organizations at an incredible pace, its negative impact on the environment cannot be avoided. Hum uska negative impact ko ignore nahi kar sakte. As per another researcher, Hannah, there are two problems related to IT. One is high energy consumption for IT, particularly if we consider the total life cycle of the IT products and data center power utilization, kyunki energy efficiency, energy consumption, uski baat karenge. Second is the problem of e-waste arising out when the IT devices are discarded. Ye bhi hum introduce kar chuke hain. So, we say, there is a positive, ab maine negatives to aapko bata diye, ab positives bhi hain. Ek positive to sir ne bataya tha ki it reduced the use of paper, paper wastage kam hoti hai. Can anybody share any other positivity of IT, jisse ki IT ko use karke hum allied hamari jo activities hain life ki aur businesses ki, uska environment pe jo impact hai usko kam kar sake. Can anybody share positive of the IT from any of the center? Hello. Yo. I'm Parminder. The basic thing which I feel the IT has transformed offices and everywhere is like paperless office. So a lot of waste is reduced. Most of the things are now computerized, so it has saved paper a lot and has helped the environment. Okay. E-office ki baat kare hum. One perspective. Okay. Any other participant from other centers? Hello. Haan ji, sir. As far as I think, say speed badi hai. Okay. Speed badi. Security bhi badi hai. That's there. Okay. Speed and security. That is there. Jab main environment ke context mein baat karun, so I was asking for ki jaise IT ko use karke हम जो अलाइड एक्टिविटीज हैं उनका एनवायरनमेंट पे इफेक्ट को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं. तो इसी एग्जांपल एक तो है ई ऑफिस की जो मैम ने दिया है, रेलेवेंट इन दिस कॉन्टेक्स्ट. आई एग्री स्पीड एंड सिक्योरिटी इज आल्सो पॉजिटिविटी ऑफ आईटी, बट अगर एनवायरनमेंट के कॉन्टेक्स्ट में बात करूं तो जैसे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, वी आर इंटरेक्टिंग थ्रू दिस सेशन इन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग मोड. तो अगर मान लो कि हमें सेम नंबर ऑफ टीचर्स ट्रेन करते करने होते जो कि हम अभी कर रहे हैं, so there are 25 to 30 teachers sitting at every center, so 90 teachers we are training. So agar yahi training NITTR Chandigarh ne aapko impart karni hoti yahan pe bulate, to kya hota ki you would have to travel. To agar travel karte to aap kya use karte? Either you would use air or railway, rail route or bus or your personal vehicle, your car or your bike if you in proximity of Chandigarh. So koi bhi method hum use karte, we would add CO2 to the environment. So hamara yahan pe business activity core kya hai? Training. Aapke liye kya hai important? To attend the training. But uske karan kitna CO2 emit ho raha hai, kitna add ho raha hai environment pe, burden pad raha hai, kitna transportation system pe load pad raha hai, but humne nahi socha. But agar humne video conferencing ki baat karu to yahan pe kya hua ki we have saved that much of emission of CO2 to the environment. ये हमने आपको अजमेर में, राजस्थान में, पंजाब में, हरियाणा में यहीं से लिंक कर पा रहे हैं. इट मींस व्हाट वी हैव सेव्ड योर मनी एमिशन ऑफ सीओ टू द पोल्यूशन ऑफ एनवायरनमेंट बाय आवर ट्रेवल, एंड वी हैव सेव्ड आवर टाइम एंड मनी आल्सो. इसमें टाइम भी कवर हो गया, एनवायरनमेंट भी कवर हो गया. तो इट मींस वीडियो ट्रेनिंग थ्रू और डिस्कशंस थ्रू or interviews through video conferencing mode, online modes is one way to reduce the impact of our core professional activities on the environment. Okay. Another example I would share is of global positioning systems. Jaise developed country hain, ye to humne apni developing country ke context mein baat ki. So developed countries ke beyond ja rahi hain. Wo kya kar rahi hain? Developed countries mein
एक तो कनाडा की सर्टेन इंस्टीट्यूशंस हैं, गवर्नमेंटल इंस्टीट्यूशंस हैं, जिनमें कि एवरी 15 सेकंड उनकी वेबसाइट पे अपडेट होता है कि उनके डिपार्टमेंट का CO2 मिशन के तरफ कितना कंट्रीब्यूशन है, हाउ मेनी पॉइंट्स ऑफ CO2 दे आर एडिंग टू द एनवायरमेंट. तो उन्होंने वैसे सिस्टम डिजाइन किए हैं. अनदर इज एग्जांपल ऑफ ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम. अगर मान लो एक फॉरेन में डेवलप्ड कंट्री में एक जगह पे ट्रैफिक जैम है, तो देयर GPS सिस्टम सजेस्ट देयर यूजर्स विद द अल्टरनेट ट्रैफिक पाथ, अल्टरनेट पाथ वेयर देयर इज नो ट्रैफिक, सो दैट दे डू नॉट नीड टू स्टैंड इन लॉन्ग क्यूज व्हाइल वेटिंग फॉर द रोड टू गेट क्लियर. तो ये अनदर एग्जांपल है ग्रीन आईटी के, आपका टू यूज ऑफ आईटी टू रिड्यूस द इंपैक्ट ऑफ अदर एक्टिविटीज ऑन द एनवायरनमेंट. सो रफली 3% ऑफ ग्लोबल इलेक्ट्रिसिटी यूजेस एंड अबाउट 2% ऑफ टोटल वर्ल्ड वाइड ग्रीन हाउस गैस एमिशंस इज एट्रीब्यूटेड अकाउंटेड टू इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी इंफ्रास्ट्रक्चर. देयरफॉर इट इज नीड ऑफ द आवर टू कॉल फॉर ग्रीन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड ग्रीन इंफॉर्मेशन सिस्टम एज विद एक्सपोनेंशियल इंक्रीज इन द अडॉप्शन ऑफ ICT इन डेवलपिंग कंट्री its impact on the environment over the next 10-15 years will increase substantially. जैसे हम अपनी इंडिया और चाइना की बात करें तो अगले 10-15 सालों में हमारा जो IT और peripherals और other activities का environment पे impact है वो developed countries के impact को surpass कर जाएगा अगर same conditions continue. Normally what we do, first we design imperfect system, then we go for rectifying, correcting the system and dealing with the problems of the system. So, as educationists, we should develop our students, guide our students, and we should work on the products, services, and business processes that are in line with the environment. हमें ये ऐसे student नहीं बनाने कि जो कि पहले pollution create करके फिर उसको हटाने की तकनीक ढूंढते रहे. हमें ऐसे students बनाने हैं, ऐसे projects बनाने हैं, ऐसी company खोलनी है कि जो कि इस चीज को पहले ही ध्यान में रख के चले. That will be sustainable. That I term green IT for a sustainable future. Okay. Also, the biosphere carrying capacity face the threat of being overburdened by the growing risk of climate change, the continued depletion of natural resources, and the rapid generation of non-biodegradable waste. हमारे जो natural environment की carrying capacity है, हमारे जो activities का burden सहने की capacity है, वो हम exceed कर रहे हैं. कभी हमने ये सोचा है कि हमारे जो गुड़गांव है, आई विजिटेड गुड़गांव, तो ऑन वन साइड जब मैं मेट्रो से ट्रेवल करता हूँ तो ये देखता हूँ 15 मंजिल की बिल्डिंग है, बड़ी 11 से 15 मंजिल की, उससे भी ज्यादा होगी मेबी. तो एक राइट साइड गुड़गांव का एरिया है जिसमें कि डंप्स है, बहुत मिट्टी वहां से उठा के दूसरी साइड डाली गई है. तो हम बिल्डिंग्स तो इतनी ऊंची ऊंची बना रहे हैं बट पर जो यूनिट एरिया ऑफ लैंड कवर्ड अंडर दैट बिल्डिंग That is the same. उसी पे हम 15 माले का लोड डाल रहे हैं. तो अब लैंडस्लाइड्स होते हैं, हमारे अर्थक्वेक्स आते हैं, तो देन दे विल नेचुरली कम बिकॉज द बर्डन दैट वी आर प्लेसिंग ऑन द अर्थ सर्फेस इट हैज टू बी शो इट्स रिजल्ट समवेयर. सो उसकी जो बायोस्फीयर केयरिंग कैपेसिटी है वो हम डिटीरियोरेट कर रहे हैं, उस पर ओवरलोड कर रहे हैं एनवायरमेंट की. तो यहाँ पे सर, नाउ वी विल डिस्कस सर्टेन टर्म डेफिनेशन टर्म्स अलोंग विद देयर मीनिंग्स सो दैट द पार्टिसिपेंट्स ऑफ दिस प्रोग्राम कैन बेटर कंप्रीहेंड द रिलेटेड एस्पेक्ट्स ऑफ ग्रीन IT. तो पहले मैं ग्रीन की बात करूंगा. इट रेफर्स टू आवर प्रोडक्ट्स और प्रॉपर्टीज फिजिकल एट्रीब्यूट्स इन कंटेक्स्ट ऑफ इको फ्रेंडलीनेस एंड और एनर्जी एफिशिएंसी और कार्बन फुटप्रिंट. कहने का मतलब कि ग्रीन क्या है, प्रोडक्ट के फिजिकल एट्रीब्यूट की जब हम बात करें, इको फ्रेंडलीनेस की, उसकी एनर्जी एफिशिएंसी की और कार्बन फुटप्रिंट की. ओके, यहाँ पे एक टर्म है कार्बन फुटप्रिंट. कैन एनीबॉडी शेयर व्हाट डू कार्बन फुटप्रिंट मीन? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ कार्बन फुटप्रिंट? एनी ऑफ द पार्टिसिपेंट? ओके, नॉर्मल फुटप्रिंट की बात करें तो जैसे हम पांव के निशान कहते हैं, तो कार्बन फुटप्रिंट है कि हमारे इंडिविजुअल का भी हो सकता है, ऑर्गेनाइजेशन का भी हो सकता है,
कंट्री का भी हो सकता है, स्टेट का भी हो सकता है. कार्बन फुटप्रिंट इज कि हमारा जो CO2 है जो हम एनवायरमेंट में ऐड कर रहे हैं उसका ब्लूप्रिंट. तो यहाँ के इसके साथ ही एक रिलेटेड टर्म होती है कार्बन ट्रेडिंग. कैन एनीबॉडी शेयर व्हाट इज कार्बन ट्रेडिंग? कार्बन ट्रेडिंग क्या है, कोई बता सकता है? एनीबॉडी फ्रॉम मैकेनिकल डोमेन, मैकेनिकल इंजीनियरिंग और योर प्रोडक्शन, इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन और कंप्यूटर साइंस, कार्बन ट्रेडिंग टर्म किसी ने सुनी हो? एनवायरमेंट एजुकेशन का कोई है पार्टिसिपेंट? ओके, अब कार्बन ट्रेडिंग की बात मैं करता हूं. सपोज देयर आर टू कंट्रीज, कंपनीज, कंपनी ए एंड बी. अब एक डेवलप्ड कंट्रीज में मैंने आपसे शेयर किया कि उनकी टेक्नोलॉजी हम कहते हैं एडवांस है, बिजनेस प्रोसेसेस एडवांस है. तो किसी भी कंट्री की इकोनॉमी डिपेंड करती है उनके बिजनेस हाउसेस पे, बिजनेस ऑपरेशंस पे. तो अगर मैं बात करूं कि फेडेक्स की एग्जांपल लेते हैं हम, तो फेडेक्स क्या है? फेडरल एक्सप्रेस. इट इज अ जो एक एजेंसी है जो कि आपके कुरियर्स मूव करती है फ्रॉम वन पोजीशन लोकेशन टू अनदर. इट मे बी अक्रॉस द कंट्रीज, अक्रॉस द ग्लोब. तो उनके पास अपने एरोप्लेन्स हैं, उनके पास अपने लार्ज फ्लीट ऑफ ट्रक्स हैं, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम्स हैं. तो उनका जो एनवायरमेंट पे इम्पैक्ट है ऑटोमेटिकली इट इज बाउंड टू बी मोर देन अदर बिजनेसेस. अब यूएस अपनी कंपनीज को ये नहीं कह सकता कि आप अपना CO2 emission कम करें नहीं तो हम आपका बिजनेस प्रोसेस बंद कर देंगे. क्योंकि बंद क्यों नहीं कह सकता? अगर यूएस विल क्लोज इट्स बिजनेस हाउसेस तो उसकी इकोनॉमी डाउन जाएगी. तो इकोनॉमी डाउन जाएगी, अगर बिजनेस नहीं होगा तो ट्रेडिंग नहीं होगा तो इकोनॉमी विल सफर, तो देयर पोजिशन इन द वर्ल्ड मार्केट विल गो डाउन. तो उन्होंने ऐसा कोई सिस्टम चाहते थे जिससे कि इम्प्लीसिट मोटिवेशन हो, अपने आप कंपनीज रेडी हो कि अपना पोल्यूशन कम करने के लिए. तो उसमें कार्बन ट्रेडिंग अरेंजमेंट्स का कंसेप्ट आया. उसमें क्या रहता है कि सपोज देयर आर टू कंपनीज, कंपनी ए एंड बी. बी कंपनी सपोज फेडेक्स है जिसका कि एनवायरमेंट पे पोल्यूशन 1300 पॉइंट्स है. पॉइंट्स में ले रहा हूं मीन्स CO2 जो एमिट करते हैं CO2 एनवायरमेंट में, मैं उसको पॉइंट्स कंसिडर करता हूं जनरल टर्म 1300 पॉइंट. एंड यूएस गवर्नमेंट सेज आपका अलाउड पॉइंट 1000 है. कि अगर 1000 पॉइंट से अबव आपका पोल्यूशन गया तो वी विल प्लेस हैवी टैक्सेस एंड फाइन्स ऑन यू, कि जो कंपनीज पे ना कर पाए, अगर करेंगी तो उनको लॉसेस होंगे. तो सपोज देयर इज कंपनी ए जो कि एक बैंक है जो सर्विस प्रोविजनिंग में, जो सर्विस प्रोवाइड करती है, तो उसका पोल्यूशन सपोज देयर इज 600 पॉइंट्स, 600 पॉइंट कर रही है वो ल्यू, तो अलाउड इज 10,000 पॉइंट. कंपनी ए इज एडिंग 600 पॉइंट एंड कंपनी बी इज एडिंग 1300 पॉइंट. तो अंडर कार्बन ट्रेडिंग अरेंजमेंट द कंपनी सी को अलाउ किया है गवर्नमेंट ने कि आप 300 पॉइंट अपने खरीद सकते हैं किसी और कंपनी से, किसी और ऑर्गेनाइजेशन से, इंस्टीट्यूशन से. आप खरीद के आपकी लायबिलिटी जो है एनवायरमेंट पे वो उनको ट्रांसफर हो जाएगी. और जिनका 600 पॉइंट है उनको क्या कहा है कि यू कैन सेल योर 400 पॉइंट टू अदर ऑर्गेनाइजेशन, मे बी टू वन ऑर्गेनाइजेशन, मे बी 200 पॉइंट टू वन ऑर्गेनाइजेशन, 200 टू अदर ऑर्गेनाइजेशन दैट आर ओवर शूटिंग द 1000 पॉइंट. तो जो कंपनी ए है इसमें इम्प्लीमेंटेशन, इम्प्लीसिट मोटिवेशन दोनों कंपनीज के लिए. कंपनी बी विल रिड्यूस इट्स कार्बन इम्पैक्ट. क्यों करेगी रिड्यूस? इसलिए रिड्यूस करेगी कि उसको कम से कम खरीदना पड़े. एंड कंपनी ए विल रिड्यूस, 600 से और कम करेगी क्योंकि सो दैट इट कैन सेल मोर पॉइंट और बेच सके. तो ऐसा ही यहाँ पे मैं शेयर करना चाहूंगा. व्हेन आई वाज वर्किंग विद नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी जलंधर, तो वहां पे सर्टेन एकर्स ऑफ लैंड जो थे उन्होंने कार्बन ट्रेडिंग अरेंजमेंट के अंदर रखे थे. आई एम श्योर उसका पूरी डिटेल्स मेरे को नहीं मिली, बट उन्होंने एक एरिया ऑफ लैंड था 2-3 एकर्स ऑफ लैंड ऑन वन साइड ऑफ द कॉलेज, उन्होंने वहां पे ट्रीज प्लांट किए हुए थे. और आपको पता होगा IITs के बाद NITs का लेवल आता है, तो जो NTPC और आपके अदर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको डायरेक्ट रिक्रूटमेंट करनी पड़ती है थ्रू IITs एंड NITs, जो कि डायरेक्ट दे हैव टू पिक डायरेक्ट स्टूडेंट्स डायरेक्टली फ्रॉम दीज इंस्टीट्यूशंस. तो जब हम उनकी बात करें तो मे बी वो जो ट्री प्लांट हुए थे उस एरिया ऑफ लैंड में, मे बी वो NTPC के साथ इनका कार्बन ट्रेडिंग अरेंजमेंट हो, मे बी किसी और ऑर्गेनाइजेशन के साथ हो. तो
this is carbon trading. That can be done at our institutions also. You can do at your institution also. If you are owner of your own land, you can do it at your own land also. Okay. अब यहाँ पे एक और चीज साथ में शेयर करना चाहूंगा कि जो डेवलप्ड कंट्रीज है वो पर इम्प्लॉय फुटप्रिंट पे चले गई. ये पर इम्प्लॉय फुटप्रिंट का मतलब है कि अगर 1000 पॉइंट्स अलाउड है और एक ऑर्गेनाइजेशन में सपोज देयर आर 20 डिपार्टमेंट्स और 10 डिपार्टमेंट्स, आई कंसिडर इट टू बी 10 डिपार्टमेंट्स इन एन ऑर्गेनाइजेशन, मीन्स 1000 डिवाइडेड बाय 10 मीन्स 100 पॉइंट्स फॉर ईच डिपार्टमेंट. हर डिपार्टमेंट 100 पॉइंट तक CO2 ऐड कर सकता है एनवायरमेंट में. तो अगर एक डिपार्टमेंट में 20 इंप्लॉयज हैं सपोज, तो 100 डिवाइडेड बाय 20, 5 पॉइंट्स पर इंप्लॉय. तो यूएस में क्या है, उन्होंने पर इंप्लॉय तक फुटप्रिंट प्लानिंग कर दिया है कि अगर उनके एक डिपार्टमेंट के इंप्लॉय का 5 पॉइंट से CO2 इमिशन ज्यादा होगा तो उस इंप्लॉय की प्रमोशन नहीं होगी, मे बी उसको फाइन लगाया जाएगा, मे बी उसको इंसेंटिव नहीं दिया जाएगा. तो दे हैव लिंक्ड देयर फुटप्रिंट टू द परफॉर्मेंस अप्रेजल ऑफ देयर एम्प्लॉयज ऑल्सो, एंड दिस थिंग कैन बी डन एट अवर इंस्टीट्यूट्स ऑल्सो. आई सी इट एज अ पॉजिटिव एफर्ट कि ये हमारी एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस में भी आराम से डिजाइन और प्लान किया जा सकता है, एंड इट शुड बी डन एट दिस फेज. ये बाद में प्लानिंग नहीं होगी कि हम पहले सब कुछ अपना नेगेटिव इम्पैक्ट डाल दें फिर उसको प्लान करें. Greening. When we say greening, it refers to reducing energy consumption, maximizing energy usage efficiency, and whenever possible, opting for renewable energy sources. The use of components and consumables that are eco-friendly also plays a role. So, हम यहाँ पे बात करते हैं energy efficiency की, renewable energy की. तो यहाँ पे मैं एक और चीज बात लेके आता हूँ. Efficiency word आता है. Eco यहाँ पे एनर्जी यूजेस एफिशिएंसी यूज हुआ. तो कैन एनीबॉडी शेयर कि व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन एफिशिएंसी एंड इफेक्टिवनेस? एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस में फर्क क्या है? आर दे सेम और डिफरेंट? अगर डिफरेंट है तो कैसे? एनी पार्टिसिपेंट फ्रॉम एनी ऑफ द सेंटर्स? व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन एफिशिएंसी एंड इफेक्टिवनेस? From skit, what is the difference between efficiency and effectiveness? What is efficiency? From Mewat Center, anybody? What is efficiency? Efficiency is dealing with the throughput. What is the capacity of a of something, and effectiveness is dealing with the impact. Okay, impact. That's I think effectiveness. Okay, we can say efficiency is sure. Sir, efficiency is the output over input. That's it. Input diye kitni output aayi hai, but effectiveness is it does not depend upon the input. Okay, that's wonderful response. Perfect definition I have got. It is output upon input. It is a quantitative term. Maximizing the output with minimizing the input. Minimizing the output input. It means optimum utilization of resources. So, जब efficiency की बात करते हैं, it is more of a quantitative term. जब हम effectiveness की बात करते हैं, तो it is something related to the impact. जो first participant ने share किया, it is the related to the impact. जब हम दोनों की बात करें, तो अगर simpler terms में कहूँ, तो efficiency is doing things right. Doing things right, चीजों को सही करना, and effectiveness is doing right thing, means सही चीजों को करना. कहने का मतलब as a manager कि मैं कोई ऐसी activity भी कर रहा हूँगा कि जो कि efficient तो है, but it may not be effective, it may not be required, it may not be required for the in line with the society's need, customers need. So हम नॉर्मली हमारे यहाँ पे ये चीज क्या एक्सप्लेन की, क्योंकि हम इसमें कंफ्यूज होते हैं नॉर्मली एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस में. तो यहाँ पे मैं एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स की बात करूंगा. तो पंजाब के एक आईएएस ऑफिसर से उनके साथ मेरा इंटरेक्शन हो रहा था, तो उनमें क्या था कि दे सेड कि देयर आर अराउंड 11,700 समथिंग विलेजेस
और 800 विलेजेस इन पंजाब. तो हम उनके जब कहते हैं कि वाटर सप्लाई हमने प्रोवाइड करना था, वाटर कनेक्शन इन द विलेजेस, तो वो कह रहे थे कि वहां पे हमें जो गांव के लोग हैं वो घुसने अंदर एंटर नहीं होने देते थे. तो हम क्या करते थे टू डील विद द सिचुएशन, वी एनकाउंटर्ड मेनी डिफिकल्टीज. तो ही सेड व्हाट वी डिड कि हम जो गांव के सरपंच एक्स सर्विसमैन होते थे आर्मी से रिटायर्ड, हम उनको उनके गांव को पिक करते थे, उनको मॉडल विलेज बनाते थे एंड उसके बाद हम उसको मॉडल विलेज बना के अदर गांव में विलेजेस में. बट मेरा क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि क्या पानी की ज्यादा वेस्टेज गांव में होती है कि शहर में होती है? विलेजेस में जिस पॉन्ड में मतलब कि हाँ पॉन्ड वाटर होता है उसी से गाय कैटल्स हमारे जो है वो नहा लेते हैं, उसी से आपके फील्ड्स को पानी दे दिया जाता है. बट सिटीज में हम क्या करते हैं, सिटीज में हमने अपनी गाड़ी धोनी होगी, मे बी टू व्हीलर और मे बी फोर व्हीलर, हम उसको पोर्टेबल वाटर से धोएंगे, अपने घर की टैप से धोएंगे. तो आई फील सो कि मोर वेस्टेज किस में है पानी की, शहर में कि गांव में? नो डाउट आई सी वाटरिफिकेशन ऑफ विलेजेस एज अ पॉजिटिव ऑल्सो, कि जहां पे प्रॉब्लम है, डिजीजेज है, कैंसर डिजीज है, वहां पे पोर्टेबल वाटर की प्रोविजनिंग जरूरी है. बट क्या वो हर गांव में जरूरी है? अभी नहीं. तो हम बींग हम अपनी अपनी जॉब की एफिशिएंसी शो करने के लिए वी आर मैक्सिमाइजिंग द नंबर ऑफ विलेजेस जिनमें पानी के टैप्स पहुंच जाए. वी आर ट्राइंग टू बी एफिशिएंट, बट आर वी इफेक्टिव? एफिशिएंट तो है बट इफेक्टिव है? जब हम आईटी की बात करते हैं, हम सारे डेस्कटॉप यूज कर रहे हैं, लैपटॉप यूज कर रहे हैं, हम सारे पीपीटीज ऑनलाइन यूज कर रहे हैं, स्टोरेज स्पेस यूज कर रहे हैं, 300 GB यूज कर रहे हैं, 350 GB, 500 GB ऑफ हार्ड डिस्क यूज कर रहे हैं. तो उसके बाद हम वी आर यूजिंग दैट योर प्रिंटर्स ऑल्सो, हर बंदा अलग अलग प्रिंटर चाह रहा है अपनी सीट पे. हैव वी थॉट ऑफ कि हम पढ़े लिखे तो हैं, वी आर एफिशिएंट ऑल्सो, वी आर मीटिंग अवर टारगेट्स ऑल्सो, हम स्टूडेंट्स के जो रिजल्ट हैं उनको भी मेंटेन करने की कोशिश करते हैं, हम अपने एडमिशंस को भी मेंटेन करने की कोशिश करते हैं. बट हैव वी थॉट ऑफ कि आर वी इफेक्टिव? क्या हम एक अपने रोजमर्रा की जिंदगी चलाने के लिए क्या नेगेटिव हम करते चले जा रहे हैं, वो उस पर ध्यान दिया है हमने? नहीं. तो छोटा सा उसमें हमारी ऑब्जर्वेशन चाहिए. तो सस्टेनेबल, यहाँ पे सस्टेनेबल बात आती है, सस्टेनेबिलिटी की बात. इट रेफर्स टू द बिजनेस प्रोसेसेस, वैल्यूज, एथिक्स एंड सोशल जस्टिस इन एडिशन टू ग्रीन फिजिकल एट्रीब्यूट्स ऑफ अ प्रोडक्ट और प्रॉपर्टी. किसी भी प्रोडक्ट और प्रॉपर्टी की वैल्यूज भी आएंगे इसमें, आपके एथिक्स भी आएंगे और द कंसेप्ट ऑफ सोशल जस्टिस भी आएगा. एंड इसको लेके हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट डिफाइन करते हैं. व्हाट इज सस्टेनेबल डेवलपमेंट और सस्टेनेबिलिटी? एज पर वर्ल्ड कमीशन ऑन एनवायरमेंट एंड डेवलपमेंट डिफाइनिंग सस्टेनेबिलिटी, इट इज डेवलपमेंट दैट, कैन एनीबडी शेयर व्हाट इज सस्टेनेबल डेवलपमेंट फ्रॉम एनी ऑफ द सेंटर्स? व्हाट इज सस्टेनेबल डेवलपमेंट? ओके, sustainability is the development that meets the needs of the present without compromising the ability of our future generation to meet their own needs. jo hame natural resources mile hain wo akele hamare nahi hai, hamare aane wali future generation ki liye bhi hai, to hame unke liye bhi kuch chhod ke jana hai ki wo apni needs ko bhi meet kar paye. to jab main sustainable development ki hum baat karte hain to there are three pillars, पीपल, प्लेनेट एंड प्रॉफिट. पीपल मीन्स जो भी हमारी प्रोडक्ट्स प्रोसेसेस हो, बिजनेस प्रोसेसेस हो, उसका पहले फोकस होना चाहिए. अगर मैं ये प्रोडक्ट बनाने जा रहा हूँ या ये बिजनेस शुरू करने जा रहा हूँ तो उसका सोसाइटी पे क्या इफेक्ट होगा, लोगों की हेल्थ पे क्या इफेक्ट होगा, क्या उसकी एक्चुअल नीड है? देन प्लेनेट, उसका एनवायरमेंट पे क्या इफेक्ट होगा, अगर वो मैं प्रोडक्शन प्लांट लगाऊंगा तो उसका एयर पे क्या इफेक्ट होगा, सॉइल पे क्या होगा, वाटर पे क्या होगा. देन थर्ड शुड बी प्रॉफिट. प्रॉफिट भी इक्वली इम्पॉर्टेंट है, प्रॉफिट भी अर्न करना है, बट नॉट एट द कॉस्ट ऑफ पीपल एंड प्लैनेट. पीपल, प्लैनेट, प्रॉफिट, देयर शुड बी अ फाइन बैलेंस बिटवीन दीज थ्री पिलर्स, ओनली देन वी कैन हैव अ sustainable society or a sustainable business or a sustainable academic issue.
मोला मोला एट आल 2009, मोला है आरएमआईटी यूनिवर्सिटी ऑस्ट्रेलिया के प्रोफेसर हैं, ही कॉइंड द टर्म ग्रीन आईटी इन 2008, इट सिग्निफाइड दैट टू सॉल्व बोथ आईटी एंड नॉन आईटी रिलेटेड सस्टेनेबिलिटी प्रॉब्लम्स, देयर इज नीड टू इनकॉर्पोरेट दिस सस्टेनेबिलिटी इश्यूज विद इन द आईटी टेक्निकल इंफ्रास्ट्रक्चर ह्यूमन एंड मैनेजरियल डायमेंशन ऑफ आईटी. तो हमें मैन पे भी फोकस करना है, मटीरियल पे भी करना है एंड आपके प्रोसेसेस पे भी करना है. तो सस्टेनेबल डिजाइन की बात करें, इट इज अ डिजाइन वेयर द ऑब्जेक्टिव इज टू क्रिएट प्लेसेस. हमें प्लेसेस ऐसी डिजाइन करनी है, प्रोडक्ट्स, प्लेसेस की एग्जांपल लें, हम क्लासरूम्स बनाते हैं, इंस्टीट्यूशंस, ऑर्गेनाइजेशन बनाई है हमने. क्लासरूम्स का क्या मीनिंग था, हमें ये ब्रिक एंड मोर्टार रूम्स की क्या जरूरत पड़ी, हमें जरूरत बेसिक मोटिव वाज टू प्रोटेक्ट अगेंस्ट डील, टू प्रोटेक्ट अगेंस्ट योर सन ओवरहीट. बट हमने क्या किया, हमने अपने इंस्टीट्यूशन छोटी छोटी जगह पे बनाए, ऐसे बनाए जिसमें डार्क रूम्स हैं, नेचुरल लाइट की प्रोविजन ही नहीं है और विंड की प्रोविजन नहीं है, सफिशियंट विंडोज नहीं है. तो व्हाट वी आर डूइंग, वी आर नॉट इफेक्टिव, वी आर बीइंग एफिशिएंट. हम अपनी क्लास को, बच्चों को बिठाने के लिए रूम्स मैक्सिमाइज कर लेते हैं, बट हम जो नेचुरल सनलाइट, नेचुरल एयर का यूज करना भूल जाते हैं. Why can't certain classes be in open in a ground situation? Why a classroom has to be taken in a four walls? And फिर अगर हमने डार्क रूम्स बना ही लिए हैं, हमने डिसाइड कर ही लिया है कि हम बनाएंगे, फिर उनको लाइट अप करने के लिए हम वी यूज इलेक्ट्रिक ट्यूब लाइट्स, CFL. तो मैंने एक यूनिवर्सिटी, आई विल नॉट नेम द यूनिवर्सिटी, वहां पे आई वॉज गोइंग वॉकिंग इन वन ऑफ द कॉरिडोर्स, तो मैंने वहां पे क्या देखा कि वहां पे डेस्कटॉप्स का पाइल अप पड़ा है, पुराने डेस्कटॉप का, जो कि डिस्कार्ड ही नहीं हुए, नए खरीदे होंगे लैब के लिए, पुराने बाहर कॉरिडोर में ही रख दिए. सेकंड, एक अनदर एग्जांपल, एक ग्राउंड में गया यूनिवर्सिटी के, अलग यूनिवर्सिटी के निकला वहां से, आई वॉज ऑन विजिटिंग दैट यूनिवर्सिटी, तो उसमें क्या था, इलेक्ट्रिक ट्यूब्स का 10 फीट चौड़ा और 15 से 20 फीट ऊंचा उनका पाइल था, टूटी हुई इलेक्ट्रिक ट्यूब लाइट्स का. तो हमें, हमने सोचा ही नहीं कि वो कहाँ जानी चाहिए और कैसे डिस्पोज ऑफ होनी चाहिए. तो यहाँ पे एक सोल्यूशन और मैं ऑफर करता हूँ कि अगर आपने डार्क क्लासरूम बना ही लिए हैं, तो गो फॉर सेंसर बेस्ड नेटवर्क. व्हेन आई वाज विजिटिंग पत्नी कंप्यूटर सिस्टम्स इन नोएडा, तो उसमें क्या था कि व्हेन आई वाज वॉकिंग इन देयर रिसेप्शन रूम, तो वहां पे जब मैं वॉक करता था तो लाइट्स ऑन हो जाती थी, बट जब प्लेस पे आई यूज टू वॉक अवे फ्रॉम दैट प्लेस 15 meters or 10 meters away from that place, within 10 seconds, that lights used to turn off. तो आप क्या कर सकते हैं, आपके conference rooms, आपके reading rooms, आपके libraries और आपके another common places पे आप sensor based network design कर सकते हैं. And वो network आप बाहर से design ना करवाएं, आप कहाँ से करवाएं, आप अपने students से करवाएं, electronic students, कंप्यूटर स्टूडेंट, योर इलेक्ट्रिकल स्टूडेंट, मैकेनिकल स्टूडेंट, ऑल कैन कंट्रीब्यूट. हम नॉर्मली क्या करते हैं, कोई अपनी कम्युनिकेशन लैब डिजाइन करनी है, कॉन्फ्रेंस रूम डिजाइन करना है, हम आउटसोर्स कर देते हैं किसी थर्ड पार्टी को, वो हमारे लिए बनाए. वाई कॉन्ट अवर स्टूडेंट डिजाइन, यहाँ पे अभी पैनल डिस्कशन भी होगा और उसमें भी आप देखेंगे टुमारो और डे आफ्टर टुमारो, कि उसमें हम बात करेंगे ऑन स्टूडेंट क्वालिटी. इंडस्ट्री से students are, the quality of students is not at par with the level of the quality of students of other countries. हम कहते हैं हमारे students की quality poor है, and हम कहते हैं कि जो as a teacher, industry ये कहती है, teacher हम कहते हैं कि जो बच्चे आ रहे हैं उनका तो पढ़ने में interest ही नहीं है. तो have we analyzed कि जो basic देखूं कि जो गांव से हमारे बहन भाई आएंगे, brothers sisters वो आएंगे, क्या हम उनको education deny कर सकते हैं, क्या हम उनको डिस्कार्ड कर सकते हैं कि हम आपको बीटेक नहीं करवाएंगे, बिकॉज राइट टू एजुकेशन तो हर इंसान का हक है, एवरी सिटीजन का है हक. तो हमें उस क्वालिटी को इम्प्रूव कैसे करना है, उसमें ये एक मेथड है कि आप प्रोजेक्ट्स जो हैं अपने बच्चों को खुद करवाएं, जो कि इन्वायरमेंट इन लाइन भी हो, आपके इंस्टीट्यूशन के यूज में भी हो, एंड यू कैन टाई अप विद सर्टेन इंस्टीट्यूशन ऑल्सो, कंपनीज ऑल्सो, अगर उनके साथ करेंगे ऑटोमेटिकली दे विल सी योर
students working on those these kind of projects, and they will automatically place offer placement to your student. So it is just a matter of observation. So जब sustainable design की बात करें, it refers to the system design where the objective is to create places. Place की बात आ गई, physical infrastructure, products. अगर आपका student कोई innovate करके car बना रहा है mechanical का, अगर कोई electrical का student नया circuit बना रहा है, तो क्या वो ऐसा products बना रहा है कि जो कि environment friendly है या energy efficiency को improve कर दे already existing product का. Create places, products and services in a way that reduces environmental impact that relates to and relates the people with the natural environment. Triple bottom line hum discuss kar chuke hain, people, planet and profit for sustainable development, that is referred to as triple bottom line. Energy efficiency bhi clear hai, data center ki bhi ho sakti hai, network node ki bhi ho sakti hai, hamara computer kitni energy kha raha hai, router kitna kha raha hai, AC, कूलिंग सिस्टम, हीटिंग सिस्टम कितना एनर्जी खा रहे हैं. अब यहाँ पे हम कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करते हैं. इट इज ऑल्सो वन इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट इन कंटेक्स्ट ऑफ ग्रीन आईटी. सीएसआर, इट रेफर्स टू अ कंपनीज परफॉर्मेंस ऑन अ रेंज ऑफ सोशल एंड एनवायरमेंटल इश्यूज ओवर टाइम. मीन्स एज पर कैंपेल, सीएसआर आर एक्शन टेकन बाय अ फर्म दैट आर इंटेंडेड टू रिड्यूस फर्दर सोशल वेलफेयर beyond the direct economic, technical and legal interest of the firm. So CSR की बात हम करते हैं. तो मैं अभी आपको सुबह ही, अभी आधा घंटा पहले हमने ये डिस्कस किया कि मोबाइल्स की प्रॉब्लम आएगी हमें डिस्पोज ऑफ की. तो यहाँ पे CSR मैंने क्यों पॉइंट रखा अंडर दिस है कि नोकिया के सर्विस सेंटर्स में दे हैव प्लेस्ड सर्टेन बिन्स, डस्टबिन, जिसमें आप जो अपना मोबाइल डिस्कार्ड करना चाह रहे हैं, यू कैन गो ओवर देयर एंड अपने यूज्ड मोबाइल को वहां पे थ्रो कर सकते हैं बैटरीज पे. एंड नोकिया इज इन अ बेटर पोजीशन टू डिस्पोज ऑफ दोज इक्विपमेंट. क्यों? उसके साथ ऐसे कंपनीज जुड़े होंगी, मिडलमैन कंपनीज, जो कि इन्वायरमेंटल फ्रेंडली वे में कंपोनेंट्स को डिस्पोज ऑफ कर सकते हैं. एंड नोकिया कैन रीफर्बिश ऑल्सो, जो कंपोनेंट रीयूज हो सकते हैं उनको रीयूज करेंगे. तो ये हमारे पे है कि अंडर CSR इनिशिएटिव दे आर डूइंग इट. तो हम क्या कर सकते हैं, एक तो अपने मोबाइल फोन उस वहां पे डस्ट कर, वहां पे बिन में डाल सकते हैं. अनदर थिंग क्या कर सकते हैं, आई वॉज डिस्कसिंग विद वन ऑफ द प्रेजिडेंट ऑफ वन ऑफ द सोसाइटी एट जलंधर, द प्रेजिडेंट ऑफ पहल NGO. तो उन्होंने क्या किया कि इंडक्शन प्रोग्राम के लिए मैं वहां गया था, तो उनसे बात हो रहा था. तो उन्होंने नोकिया के साथ टाई अप किया था अंडर CSR इनिशिएटिव, उन्होंने उनसे फंड लिए थे. एंड वो फंड लेके उन्होंने सर्टेन 4-5 विलेजेस से ई वेस्ट कलेक्शन किया. तो उन्होंने सर्टेन नीडी पीपल का ग्रुप बना के स्टूडेंट्स का, नोकिया से फंडिंग मिला उनको और उन्होंने ई वेस्ट कलेक्शन किया. उन्होंने विलेजेस से ई वेस्ट कलेक्शन भी किया और मनी अर्न भी किया एंड डिस्ट्रीब्यूटेड दैट मनी टू द नीडी ऑल्सो. तो यू कैन अंडर योर NSS एक्टिविटीज और अदर ब्रांडिंग एक्टिविटीज, कॉलेज की ब्रांडिंग करने हैं तो आप उसमें ये एक्टिविटीज भी टेकअप कर सकते हैं. नोकिया, सोनी एरिक्सन, सैमसंग, इन कंपनी से आप टाई अप करें ऑनलाइन. और जब टाई अप करेंगे तो आप उनसे टाई अप करके उनके CSR इनिशिएटिव के अंदर फंड लेने की कोशिश करेंगे. एंड ऑटोमेटिकली व्हेन दे विल प्रोवाइड यू फंड आल्सो, उनको पता लगेगा आपका इंस्टीट्यूशन ये कर रहा है, तो ऑटोमेटिकली आप किस प्लेसमेंट के लिए भी आपके साथ आएंगे, स्टूडेंट्स को प्लेस भी करेंगे. दैट इज गिव एंड टेक रिलेशनशिप. And that is environment friendly. Okay. Further, emphasizing on IT, Moola advocates the development to extend CSR and environmental sustainability to IT also. मूला सेस, जैसे हम सस्टेनेबिलिटी की बात करते हैं तो ये आईटी को भी इसको इस कंसेप्ट को अप्लाई किया जा सकता है. व्हेन वी से इको गोल्स, देयर आर 3 गोल्स. फर्स्ट वन इज इको एफिशिएंसी, सेकंड इज इको इक्विटी एंड थर्ड इज इको इफेक्टिवनेस. तो एफिशिएंसी की हमने बात किया, द डिलीवरी ऑफ कॉम्पिटिटिवली प्राइस गुड्स एंड सर्विसेज दैट सेटिस्फाई ह्यूमन नीड्स एंड ब्रिंग क्वालिटी ऑफ लाइफ वाइल progressively reducing
ecological impacts and resource intensity throughout the life cycle to a level at least in line with the earth's carrying capacity. तो हमें ऐसी goods and services बनानी है जो कि environment को कम से कम pollute करते हैं, उनकी energy efficiency ज़्यादा है. Eco-equity की बात करता है, equity between peoples and generations and in particular the equal rights of all people to environmental resources, जो हमने बात किया. And eco-effectiveness. Eco-effectiveness is working on the right things, on the right products and services and systems, instead of making the less wrong things less bad. कि हम जो पहले गलतियां कर चुके हैं, हमारे गलत products को ले आए हैं, design कर दिए हैं system, उनको कम करने के बजाय हमें पहले से ही product services ऐसे बनाने हैं कि जो कि सही हो. तो environment हमें पता है, natural environment, stakeholder, everybody is a stakeholder, customer, suppliers, institutions, governments, and we as a teachers also. Greenwashing, there is another term referred to as greenwashing. So it is a term derived from the term whitewashing. So greenwashing kya rehta hai? A coordinated attempt to hide unpleasant facts, especially in a political context. अगर कोई कंपनी अपने कुछ ऐसे उनके पैरामीटर्स हैं जो कि एनवायरनमेंट के लिए नेगेटिव हैं, बट वो उसको छिपा रहे हैं, ओपनली सामने नहीं आने दे रहे, तो दैट इट मींस कि दैट कंपनी इज डूइंग ग्रीन वॉशिंग. व्हाइट वॉशिंग रहता है कि आप अपनी गलत चीजों को भी सही चीज दिखा के एंड उसको प्रमोट कर रहे हैं. यू आर पोर्ट्रेइंग, द कंपनी इज पोर्ट्रेइंग वी आर एनवायरनमेंट फ्रेंडली, बट एक्चुअली दे आर नॉट. तो वो क्या करते हैं, CSR इनिशिएटिव में पैसा तो लगा देते हैं, बट एक्चुअली दे आर पोल्यूटिंग द एनवायरनमेंट. मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा, कोल्ड ड्रिंक्स में मैक्सिमम कंपनीज ऐसी. ओके, ग्रीन आईटी को डिफाइन करते हैं हम. इट रेफर्स टू द एनवायरनमेंट कॉन्शियस एंड कॉस्ट इफेक्टिव यूज ऑफ पावर एंड प्रोडक्शन इन टेक्नोलॉजी बाय सेंटरिंग अराउंड सेविंग एनर्जी थ्रू हार्डवेयर. हार्डवेयर भी आएगा इसमें, सॉफ्टवेयर ऑल्सो, सर्विसेज एंड इवन हैबिट्स. हैबिट्स भी आएंगे. हैबिट्स कैसे आएंगे, हमने अपने यूजेस की बात की, 10 आवर्स अ डे कंप्यूटर की, तो ऑफिस में कितना कर रहे हैं, क्या हम उसको कंट्रोल कर सकते हैं. तो यहाँ पे मैं बात करूंगा, अभी सेलिब्रेट है एनवायरमेंटल वर्ल्ड एनवायरमेंट डे, तो हम उसमें थापर यूनिवर्सिटी में हमने क्या किया, मी एंड वन ऑफ माई फ्रेंड हु इज रनिंग अ सोसाइटी, पर्यावरण वेलफेयर सोसाइटी, व्हाट ही डिड, वी डिसाइडेड टू कट देयर इलेक्ट्रिसिटी. तो हमने इवनिंग में 7 to 7:10 PM पे ऑफिशियल अप्रूवल लेके यूनिवर्सिटी की इलेक्ट्रिसिटी को हमने बंद किया, एक पीसफुल मार्च निकाला. तो हमने उसको मैयर किया जब यूनिट सेव को, तो वो 8000 की एक्चुअल यूनिट सेव हुई थी. हमने 14000 कहा था, बट 8000 की अप्रोक्सीमेट, 8 to 10000. अगर मैं 10000 भी मानूं, 10000 रुपीज ऑफ रुपीज ऑफ मनी टू बी स्पेंडेड ऑन इलेक्ट्रिसिटी वी सेव्ड फ्रॉम 7 PM to 7:10 PM इन द इवनिंग, कि जो कि यूनिवर्सिटी की पॉपुलेशन क्या है, 2500 स्टूडेंट है, एंड मे बी 100 to 200 फैकल्टी होगी. एंड हमने मैयर किया था इवनिंग टाइम पे, जबकि ऑफ लोड था, कंप्यूटर सर्वर्स बंद होते हैं. तो अगर 10000 बिल है 10 मिनट का, इट मीन्स 60 मिनट का कितना हुआ, 6 टाइम, एक घंटे में 60000 का इलेक्ट्रिसिटी बिल. अगर 24 आवर्स की बात करूं, तो 50000 भी मानू एवरेज, तो मीन्स 24 आवर्स में 12 lakhs आर स्पेंट इन अ यूनिवर्सिटी कैंपस ऑन इलेक्ट्रिसिटी ऑन 24 आवर्स. तो अगर मैं मंथ की बात करूं, 30 से मल्टीप्लाई करें हम 12 लैक्स को, तो इट मींस इट गोज इन करोड़. तो अगर मैं हम अपनी हैबिट्स को चेंज करके, जैसे लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी की बात करूं, तो वहां पे थाउजेंड्स ऑफ कंप्यूटर्स हैं, इन थाउजेंड्स हैं, हंड्रेड्स ही थाउजेंड्स में होंगे, 30,000 उनकी स्टूडेंट स्ट्रेंथ है, 10,000 उनके एम्प्लॉयज हैं, 5,000 लोअर लेवल वर्कर्स हैं, 45,000 वो दे क्लेम दैट देयर इन आउट पॉपुलेशन, जो एक दिन में लोग वहाँ पे आते हैं जाते हैं, 40 to 45,000 हैं, जो कि हमारे नवांशहर डिस्ट्रिक्ट पंजाब की उससे ज़्यादा है, आबादी से भी ज़्यादा है, पॉपुलेशन से भी ज़्यादा है. तो वहाँ पे अगर हम अपनी हैबिट्स को चेंज करेंगे, तो आई एम श्योर वी विल सेव अवर इलेक्ट्रिसिटी ऑफ अवर एकेडमिक इंस्टीट्यूट्स नॉट ओनली इन लैक्स बट इन करोड़. एंड अगर हम 1 crore, 20 lakh, 30 lakh अपनी इलेक्ट्रिसिटी शेयर सेव कर पाएं,
So we can take spend that money on the development of college, other activities of college. We can spend them on scholarships. We can spend them on good projects. We can get the material purchased for the students who are willing to work on good projects. We can take out salary of our teachers. Even assistant professor ki salary nikal jayegi us energy saving se. Just hame use measure karna hai aur use control karna hai. Okay. In words of Murugsen, green IT, also known as green computing, refers to the study and practice of designing, manufacturing, using computer hardware, software and communication system efficiently and effectively. Dono cheeze, efficiently and effectively, with no or minimal impact on the environment. Or green IT is also about using IT to support, assist and leverage other environmental initiatives and to help in creating green awareness. Jo bhi kaam aap is context mein karenge, that will contribute to the green awareness, green IT. So, a final definition hum discuss karte hain, jo final overall comprehensive definition given by Muller. It is an organization ability to systematically apply environmental sustainability criteria such as pollution prevention, product stewardship, use of clean technologies, to the design, production, sourcing, use and disposal of the IT technical infrastructure within the human and managerial components of the IT infrastructure. So, ab hum green IT perspectives cover karenge ki ab har char perspective mein define karenge, classify karenge green IT ko, and har perspective ke andar hum apne as individually what role we can play sitting out at our houses, at our work places, what we can contribute. So hum wo discuss karenge. So green IT ka pehla perspective hai green IT sourcing. From a sourcing perspective, it employs the practice of environmentally preferable IT purchasing. Ki hamari un cheezon ko purchase karna, IT ke peripherals product jo ki environment friendly ho, that will be termed as green IT sourcing. Pehli perspective. Second perspective है operations, use हमारा. From an operations perspective, green IT implies improving energy efficiency in powering and cooling corporate IT assets and reducing IT induced greenhouse gas emissions. तो यहाँ पे energy efficiency की बात आती है, हमारे server rooms की powering up, cooling down, laboratories के control, ये सारा इसमें. Third आता है green IT services. It refers to the role of IT in supporting a business overall sustainability initiatives. कि एक business के सारी activities को कैसे वो environment friendly बनाने में help कर रहा है, क्या role play कर रहा है green IT. Adopting a green IT from a services perspective therefore includes adoption of analytical tools for green supply chain management, environment management and carbon footprint analysis. तो जो end of IT life cycle आए, so isme it refers to practices in reusing, recycling and disposing of IT hardware and consumable in an environmental responsible manner. So ab hum aate hain pehle point pe, green IT services pe, sourcing perspective pe. So jab hum summary of practices constituting green IT sourcing perspective, first is green supplier selection. Ki jab bhi aap apni organization ke liye या हमने अपना पर्सनल घर के लिए प्रिंटर लैपटॉप खरीदना है, तो हमें उस सप्लायर को चूज करना है कि जो कि ग्रीन सर्टिफाइड हो, उनके पास सर्टिफिकेशन होती है सर्टेन इन्वायरमेंटल ऑर्गेनाइजेशन से, अप्रूव्ड होते हैं कि दे आर इन्वायरमेंट फ्रेंडली, देयर कंपोनेंट्स आर इन्वायरमेंट फ्रेंडली, दे कंज्यूम लेस एनर्जी. तो हम जब अपने नॉर्मली हम अपने ऑर्गेनाइजेशन में क्या करते हैं, तीन कोटेशंस मंगवा लेते हैं एंड उस कोटेशंस पे जो भी लेसर प्राइस ऑफर करता है उससे हम कंप्यूटर्स मंगवा लेते हैं. बट दैट शुड नॉट बी द वे. व्हाट शुड बी द राइट अप्रोच, हमें उनकी पैरामीटर्स देखने हैं कि क्या वो ग्रीन सप्लायर ग्रीन सर्टिफाइड है, उसका ग्रीन सर्टिफिकेशन है. सेकंड वन इज मोर एनर्जी एफिशिएंट एनवायरमेंट फ्रेंडली इक्विपमेंट सिलेक्शन. क्या आपके जो इक्विपमेंट मैंने बताया था 600 से 800 वाट इलेक्ट्रिसिटी खाता है, वो हमने उस डेस्कटॉप की बात की थी कि जो कि आपका असेंबल्ड वन है,
तो एनर्जी स्टार एक वेबसाइट है और एक कंसोर्शिया है, एक ऑर्गेनाइजेशन है, एसोसिएशन है, कि जो कि सारे इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स, वेदर इट इज अ वॉशिंग मशीन, वेदर इट इज अ प्रिंटर, वेदर इट इज अ डेस्कटॉप, वेदर इज अ लैपटॉप, चाहे इंडियन मेड है, हिंदुस्तान कंप्यूटर लिमिटेड का है, उसको भी वो सर्टिफाई करते हैं, ब्रांड करते हैं। जैसे आप अपने घरों के लिए एसी खरीदते होंगे, एयर कंडीशनर, फ्रीजर, उसमें 2 स्टार रहता है, 3 स्टार रहता है, 4 स्टार रहता है, वो रेटिंग कौन करता है? वो एनर्जी स्टार करता है। तो उसमें क्या रहता है, दे हैव कैटेगराइज द प्रोडक्ट, कैटेगरी ए बी सी। तो जो कैटेगरी ए में प्रोडक्ट है, दे कंज्यूम द लेसर एनर्जी, सबसे कम एनर्जी कंज्यूम करते हैं, उनकी रेटिंग 250 से 350 वाट होगी। से जो बी में होगा उसकी रेटिंग 350 से 450 वाट होगी, जो सी में होगा उसकी 450 से 500 तक होगी, उल्टा, हाँ कंजम्पशन, हाँ 450 से 500 तक। कहने का मतलब कैटेगरी ए वाले प्रोडक्ट मोर एनर्जी एफिशिएंट, बी वाले उससे कम, सी वाले उससे कम। तो हमें देखना है व्हेन वी आर परचेजिंग द इक्विपमेंट, तो हमें कितने स्टार के लिए जाना है। अब इसको भी एक रैशनल डिसीजन है, अप्रोच है। अगर तो आपके यूज दिन में 2 घंटे हैं, तो इनिशियल कॉस्ट, जो थोड़ा सा इंक्रीमेंटल कॉस्ट रहता है, जिसकी स्टार रेटिंग ज्यादा होगी, वो प्रोडक्ट 2-3 थाउजेंड महंगा होगा दूसरे से। तो अगर तो आपको लगता है कि आपकी यूजेज बिल्कुल कम है, 1 दिन में 1 घंटा है, 2 घंटे हैं, 2 आवर्स हैं, तो उस केस में आप कम स्टार रेटिंग वाला भी परचेज कर सकते हैं। बट अगर आपकी यूजेज 10 आवर्स की है, 4 आवर्स की है, 5 आवर्स की है, देन यू शुड परचेज मोर कंपोनेंट विद मोर स्टार रेटिंग। चाहे इनिशियल कॉस्ट ज्यादा देनी पड़ेगी, बट रनिंग कॉस्ट, जो इलेक्ट्रिसिटी बिल्स एनर्जी सेविंग से आपको एक्रीव होगी, वो रिटर्न कर देगी आपकी, जो आपने इनिशियल कॉस्ट लगाया ज्यादा। सेकेंड, कंसिडरेशन टू रिसाइकलिंग एंड अपग्रेडेशन ऑप्शन। हाँ, अब यहाँ पे बात करेंगे कि हम एकदम ऐसा ना सोचें कि आई एम असिस्टेंट प्रोफेसर एंड मेरे को नया लैपटॉप चाहिए, नया डेस्कटॉप चाहिए। अगर मेरे पास ओल्ड डेस्कटॉप है एंड अ कंप्यूटर स्पीड इज डिसाइडेड बाय 3 कंपोनेंट्स, 1 इज योर प्रोसेसर स्पीड साइकिल टाइम, 2 इज योर स्टोरेज, 3 इज योर रैम। तो अगर मेरे कंप्यूटर की मे बी रैम कम थी, स्टोरेज भी अच्छी थी, प्रोसेसर भी अच्छा था, तो मैं क्या कर रहा हूँ, पूरा कंप्यूटर रिप्लेस कर रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ ये कंप्यूटर चल नहीं रहा, इसको चेंज करके दे, दैट इज रॉन्ग। क्या मैं उस चीज को अपग्रेड करवा सकता हूँ? क्या मैं अपनी अथॉरिटी से रैम अपग्रेड करा के इसको दोबारा यूज में ला सकता हूँ? वी शुड गो फॉर दैट इंस्टेड ऑफ रिप्लेसिंग द होल कंपोनेंट। Environmental consideration in IT procurement, वो हम discuss कर चुके हैं। ROHS, ये last this Saturday I purchased a battery for my charger for my HP laptop. तो मैंने वहाँ पे charger खरीदने गया, तो मैंने उनसे पूछा कि I need a charger. तो उन्होंने कहा कौन सा चाहिए, compatible चाहिए original? तो मैंने कहा कि original दे दें, normally compatible हम purchase करते हैं क्योंकि वो हमें less cost में पड़ता है। मैंने compatible खरीदा, तो जब मैंने उसके अंदर एक छोटा सा एक्सटेंशन वायर था, तो वो जब वायर का पैकिंग देखा था, उस पर ROHS लिखा हुआ था। ROHS मीन्स रिस्ट्रिक्शन ऑन द यूज ऑफ हैज़र्डियस सब्सटेंसेस, ये आगे मैं डिस्कस करूंगा। तो क्या हम, मैंने जब परचेज किया, मैंने ROHS देखा, क्या हम देखते हैं कि हम जो चीज चार्जर परचेज करने जा रहे हैं, क्या वो उसमें जो कंपोनेंट्स हैं वो ROHS डायरेक्टिव के अकॉर्डिंग है कि नहीं है? वी शुड टेक केयर ऑफ दैट। जब भी कोई इक्विपमेंट खरीदने जा रहे हैं, तो जो रेलिवेंट एनवायरमेंटल रेगुलेशन है, हम उनको देखें, उनसे चीजों को कंपेयर करें, देन वी शुड मेक परचेज डिसीजन। प्रेफरेंस टू द यूज ऑफ ग्रीन एनर्जी, सोलर पैनल्स, हमारे पास ओपन स्पेसिस हैं, हमारे बिल्डिंग्स के छतों पर फ्री स्पेसिस हैं, बहुत अच्छी हमें एम्पल सोलर लाइट मिलती है गर्मियों में। कैन वी यूज दैट सोलर लाइट फॉर एनर्जी प्रोडक्शन एंड पावरिंग अवर लैब्स? वो जो हमने लाइट्स हैं, छोटी छोटी लाइट्स हैं आपकी कॉरिडोर्स में, क्या आप उसको सोलर पैनल पे कर सकते हैं, सोलर पावर पे कर सकते हैं? आपको वो करना है। प्रेफरेंस टू यूज ऑफ ग्रीन एनर्जी, देन प्रेफरेंस टू द वेंडर विद लीजिंग और टेक बैक अरेंजमेंट। अगर मान लो कि आपने 3 साल बाद आपके कंपोनेंट पुराने हो भी जाते हैं, आप कहते हैं कि आपके सर्विस ऐसी है, इंस्टीट्यूशन ऐसा है जिसको लेटेस्ट सॉफ्टवेयर देंगे, लेटेस्ट कंप्यूटर देंगे, तो इस केस में आपको 3 साल बाद रिप्लेस करना ही है, तो व्हाट यू शुड गो फॉर? आप जिस डीलर से खरीदा है, आप उससे टाई अप करें, उन्हीं को वापस करें,
कि 3 साल बाद एनुअल मेंटेनेंस को ट्रैक करें, वो ही आपके कंप्यूटर को रिपेयर करें, अपडेट करें, और वो ही उसके बाद 3 साल बाद आपसे वापस भी लेंगे। तो देन नेक्स्ट इज लैपटॉप्स एज अल्टरनेटिव्स टू डेस्कटॉप, एक्सक्यूज मी, लैपटॉप्स एज अल्टरनेटिव्स टू डेस्कटॉप। तो लैपटॉप जो है एक डेस्कटॉप के कंपेटिबल लेसर एनर्जी कंज्यूम करता है। हाउ? मैंने डेस्कटॉप का आपको पावर रेटिंग बताई दिया, आप लैपटॉप की चेक कर सकते हैं आपके पावर रेटिंग क्या है। अनदर थिंग मैं बताता हूं कि जब डेस्कटॉप को हम एज सच ऑन मोड में छोड़ देते हैं, चाहे उसको हम यूज नहीं करते, इट कंज्यूम्स द सेम एनर्जी एज इट कंज्यूम व्हाइल वी आर यूजिंग इट। या अगर एक डेस्कटॉप को हम यूज नहीं करते, मैंने इसको टर्न अराउंड अपनी सीट पे वैसे ही छोड़ दिया, इट कंज्यूम द सेम एनर्जी एज इट कंज्यूम व्हेन इट इज वी आर यूजिंग इट। तो ये विंडोज के वर्जन निकलते हैं नए नए, एक वर्जन आया एक्सपी, विंडोज 7, विंडोज 8, व्हाट दे प्ले अपॉन ऑन यूजर फ्रेंडलीनेस, सॉफ्टवेयर कंपेटेबिलिटी, एक तो उस पर प्ले करते हैं, न्यू फीचर्स लेके आते हैं, दे प्ले ऑन एनर्जी एफिशिएंसी आल्सो, कि वो उससे ऑटोमेटिकली स्लीप मोड पावर डाउन मोड में ले जाते हैं प्रोडक्ट्स। तो दीज काइंड ऑफ थिंग्स, तो हमें अगर आपने फैकल्टी को परचेज करके देना भी है, सो वी शुड गिव प्रेफरेंस टू द परचेजिंग ऑफ लैपटॉप। नेक्स्ट इज रेफर गिव वेटेज टू ग्रीन लेबलिंग सर्टिफिकेशन ऑब्टेन्ड बाय वेंडर्स बिफोर मेकिंग आईटी परचेज, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। ओके, नेक्स्ट समरी ऑफ प्रैक्टिसेस कंट्रीब्यूटिंग ग्रीन आईटी ऑपरेशंस पर्सपेक्टिव। अब ऑपरेशंस में क्या है, सर्वर वर्चुअलाइजेशन एंड कंसोलिडेशन, कि हमारे सर्वर्स को वर्चुअलाइज करना, क्लाइंट सर्वर टेक्निक यूज करना, कि एक सर्वर बना दिया मेन, जहां पे मेन सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर दिए, वहां पे एंटीवायरसेस कर दिए, मेन टूल्स वहां पे कर दिए, एंड क्लाइंट एंड पे ओनली एक्सेस दिया, सारी फंक्शनैलिटी देने की जरूरत नहीं है। इक्विपमेंट एंड लाइट टर्निंग ऑफ पॉलिसी फॉर नॉट इन यूज इक्विपमेंट, तो जब हम बात करते हैं इक्विपमेंट एंड लाइट टर्निंग ऑफ पॉलिसी की, जब भी हम अपने लैब को छोड़ें, वी शुड पुट इट इनटू अ स्लीप मोड और टर्न ऑफ मोड एंड लाइट्स को बंद कर दें। आई वॉज टेकिंग असिस्टिंग द इंटरव्यूज ऑफ वन ऑफ द यूनिवर्सिटीज, तो वहां पे 5 प्रोफेसर थे जो पैनल एक्सपर्ट थे, हेड थे, हेडिंग द पैनल। तो जब सेशंस एंड हुए, इंटरव्यूज एंड हुई, तो बाद में जब वो जा रहे थे, तो किसी टीचर ने लाइट्स बंद नहीं की उसने। तो वेल, जब हम अपनी क्लास छोड़ते हैं, अपना रूम छोड़ते हैं, डू वी स्विच ऑफ आवर लाइट्स, डू वी स्विच ऑफ आवर एसी, डू वी स्विच ऑफ आवर फैंस, डू वी स्विच ऑफ आवर इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स, वी शुड डू दैट। अगर शाम को लैब को छोड़ के जा रहे हैं, सेंट्रलाइज एक पावर ऑफ रखें, यूपीएस सिस्टम, जहां से आप और सभी डिपार्टमेंट की अपनी लाइट बंद कर लें, कि देर आर नो चांसेस ऑफ इलेक्ट्रिसिटी वेस्टेज। प्रिंट ऑप्टिमाइजेशन एंड अवॉइडेंस, हाँ यहाँ पे प्रिंट ऑप्टिमाइजेशन की बात करते हैं एंड अवॉइडेंस की। यहाँ पे वन ऑफ द पार्टिसिपेंट आई रिमेम्बर ही शेयर्ड कि पेपर रिडक्शन करना है। पेपर रिडक्शन कैसे हो सकता है, यूज ऑफ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया। तो वो बहुत अच्छी ऑप्शन मेरे को याद आती है, कि उसको मैं एंड में भी कवर करूंगा, मोबाइल के पॉइंट में हम डिस्कस करेंगे। तो जब प्रिंट ऑप्टिमाइजेशन की बात करूं, प्रिंट ऑप्टिमाइजेशन एंड अवॉइडेंस कैसे किया जा सकता है, कैसे रोक सकते हैं, कि अब मैं असिस्टेंट प्रोफेसर हूं, आई शुड नॉट से कि मेरे लिए एक प्रिंटर होना चाहिए। आई विजिटेड नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस कम्युनिकेशन एंड इंफॉर्मेशन रिसोर्सेज इन दिल्ली, कि जो कि हमारे पूरे ऑल CSIR लैब्स हैं, काउंसिल ऑफ साइंटिफिक एंड इंडस्ट्रियल रिसर्च, उनके बिहाफ पे लाइब्रेरी रिसोर्सेज प्रोक्योर करता है, उनकी डीलिंग्स करोड़ ऑफ रुपीज में होती है। तो उन्होंने क्या किया हुआ है, लाइब्रेरी में एनी एमेच्योर रिसर्चर, आप अपने इंटरेस्ट से रिसर्च कर रहे हैं, वहां पे जाके आर्टिकल्स डाउनलोड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। तो जब हम आर्टिकल्स की बात करते हैं डाउनलोडिंग की, पढ़ने की, तो उन्होंने वहां पे क्या किया हुआ है, प्रिंटर को शेयर किया हुआ है 15 कंप्यूटर के साथ। तो अगर मान लो कि मेरे को इंडिविजुअल कंप्यूटर दिया हुआ है डिपार्टमेंट में, तो देयर विल बी अ टेंडेंसी कि आई विल प्रिंट मोर, कि कोई डॉक्यूमेंट की जरूरत नहीं थी प्रिंट निकालने की, वो भी मैं प्रिंट निकालूंगा। बट अगर वो सेंट्रलाइज लोकेशन पे होगा, तो आई विल प्रिंट ओनली व्हेन रिक्वायर्ड। तो आप क्या कर सकते हैं, आपके जहां HOD रूम्स हैं, वहां पे एक कॉमन प्रिंटर रख सकते हैं उनके सामने, नेटवर्किंग से शेयर कर दें। बट हाँ, अगर किसी फैकल्टी को अपने इंडिविजुअल यूजर्स के लिए जरूरत पड़ती भी है, कि उन्होंने प्रिंट लेना है, कहीं टूर पे जाना है,
तो आपकी टिकट्स निकालनी है, तो डोंट स्टॉप देम, अलाउ देम टू प्रिंट फॉर देयर पर्सनल यूज ऑल्सो. उन पे आप ऐसा टाइट एटमोसफेयर भी ना दें कि वो दे गेट डिमोटिवेटेड, बट एट द सेम टाइम ऑटोमेटिकली जब उसको एक सेंट्रलाइज लोकेशन पे प्रिंटर रखा होगा तो वट यू हैव सेव्ड अपॉन, पहला कि प्रिंटर तभी यूज होगा जब जरूरत होगी, सेकेंड यू विल सेव पेपर, एंड ऑल्सो कि अगर यहाँ पे एक डिपार्टमेंट में 5 फैकल्टी थी, आपने 5 प्रिंटर खरीदने थे तो आपको सिर्फ एक प्रिंटर खरीदना पड़ रहा है. तो अगर 20,000 के 5 प्रिंटर खरीदने थे 1 लाख ऑफ रुपीज के, तो आपका 20,000 से वो काम हो रहा है, या 25,000 से, या अच्छा प्रिंटर लेने 30,000. प्रिंट ऑप्टिमाइजेशन एंड अवॉइडेंस. अनदर इज योर ईमेल कम्युनिकेशन, जैसे वन ऑफ द पार्टिसिपेंट शेयर्ड, और ऑफिस ऑटोमेशन और ई ऑफिस, कंसेप्ट ऑफ ई ऑफिस. तो गवर्नमेंट में एक लाल बहादुर शास्त्री नेशनल अकेडमी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन है मसूरी, दैट वॉज द फर्स्ट गवर्नमेंटल इंस्टीट्यूशन इन इंडिया कि जिन्होंने ई ऑफिस फुली ई मोड में ऑपरेट कर दिया. कोई भी गवर्नमेंटल डाटा भी प्रिंटेड फॉर्म में मूव नहीं होता फ्रॉम वन सीट ऑफ वन आईएएस ऑफिसर टू द अदर आईएएस ऑफिसर. तो क्या अपने इंस्टीट्यूशन में आप ई ऑफिस का कंसेप्ट इंप्लीमेंट कर सकते हैं इन अ पॉजिटिव वे? ई ऑफिस तो करना है इंप्लीमेंट, बट यूज को भी मॉनिटर करना है रैशनल वे, कि ये कहीं ये नहीं आपके डेस्कटॉप नेटवर्क्स ऑन ही पड़े. एंड सेकंड थिंग, अगर आपने प्रिंट करना भी है तो इको फॉन्ट्स, क्या हम इको फॉन्ट्स यूज करते हैं कि जो हम प्रिंट करेंगे तो इंक यूज होगा, तो इंक भी नेचुरल इंग्रेडिएंट से आएगी, केमिकल से आएगी जो बने हैं सिंथेटिक केमिकल, तो इंक भी एक आपका पोल्यूटेंट है मैं मानूंगा. तो इको फॉन्ट्स हैं, इको फॉन्ट्स क्या रहते हैं, फॉन्ट ऐसे हैं गूगल से मिल जाएंगे कि उनमें डॉट, जब प्रिंट करते हैं तो डॉट्स पर वर्ड ज्यादा रहते हैं, दे प्रिंट वर्ड रीडेबल तो होता है बट उसमें छोटे छोटे डॉट्स रहते हैं, तो आपका दे कंज्यूम लेस इंक टू प्रिंट देन द नॉर्मल फॉन्ट. राइट साइजिंग, नेक्स्ट इज राइट साइजिंग कोर आईटी एंड सपोर्टिंग सिस्टम. जब राइट साइजिंग की बात करें, इसमें बात आता है आपकी नेटवर्क प्लानिंग की, नेटवर्क मैनेजमेंट की. सपोज आपकी ऑर्गेनाइजेशन में 500 स्टूडेंट है, अब अलग अलग यूनिवर्सिटीज हैं, यूनिवर्सिटी में ज्यादा होंगे, एक एफिलिएटेड कॉलेज में कम होंगे, तो मैं 500 मानता हूँ, और आप 500 के लिए इंटरनेट प्रोविजनिंग कर देंगे, दैट विल बी रॉन्ग. उसने आपने राउटर्स खरीदे, स्विचेस खरीदे, केबलिंग किया, आपको पहले लोड कैलकुलेट करना कि एक पॉइंट ऑफ टाइम पे कितने बंदे कंप्यूटर यूज करते हैं. मे बी देर आर 200-500 स्टूडेंट स्ट्रेंथ है, उसमें से 200 कंप्यूटर यूज करते हैं, सम आर डे स्कॉलर, सम यूज ड्यूरिंग सर्टेन लेक्चर्स, तो आपको प्रोविजनिंग करनी है 200 या 300 के लिए, स्केलेबिलिटी अप टू 400. आपको पता है नेक्स्ट ईयर में हम एडमिशन बढ़ाएंगे, स्टूडेंट स्ट्रेंथ में गो टू 400-500, बट अगर हम 1000 के लिए कर रहे हैं, स्ट्रेंथ हमारी 400 है, एक्चुअल यूजर 200 है, इट मीन्स वी आर वेस्टिंग अवर मनी ऑन नेटवर्क रिसोर्सेज, वी आर वेस्टिंग मनी ऑन एनर्जी यूज. तो राइट साइजिंग फॉर आईटी एंड सपोर्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर. एंड इसमें हमने डीएचसीपी सर्वर भी यूज करने हैं, डायनेमिक होस्ट कंट्रोल प्रोटोकॉल. सम इंस्टीट्यूशन में भी मस्ट बी अवेयर ऑफ इट, सम मस्ट बी न्यू. डीएचसीपी सर्वर क्या है, एक सर्वर पे आप ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर देते हो और क्लाइंट एंड में आप ओपन आईपी एड्रेस ऑटोमेटिकली कर देते हैं, ओपन डीएनएस सर्वर ऑटोमेटिकली. तो यूजर एंड पे जब यूजर लॉग इन करेगा ऑनलाइन होगा, ऑटोमेटिकली जो आईपी फ्री होगा वो साइन हो जाएगा. तो हमें इस वे में नेटवर्किंग करनी है. नेक्स्ट इज स्टोरेज ऑप्टिमाइजेशन. अब स्टोरेज ऑप्टिमाइजेशन की बात करूंगा, मेरे को ये बताएं कि एक फैकल्टी मेंबर, एनी ऑफ द पार्टिसिपेंट हु इज हैविंग अ डेस्कटॉप कंप्यूटर असाइंड बाय द ऑफिस, हिज इंस्टीट्यूशन, हिज और हर ऑफिस, उसमें क्या स्टोरेज स्पेस है, व्हाट इज द नॉर्मल स्टोरेज? देशभक्त ग्रुप, व्हाट इज द 500 GB? यू हैव 500 GB. ओके, वंडरफुल रिस्पॉन्स आई हैव गॉट. दिस टुडे वी टॉक अबाउट 500 GB, 600 GB, 1 TB. ओके, 500 GB. तो किसी ने हमारे डॉक्यूमेंट का साइज देखा है, वर्ड डॉक्यूमेंट एक्सेल का? इट इज ऑन 5 MB. प्रेजेंटेशन बनाओगे 25 MB, 30 MB, उसमें कवर हो जाता है. व्हाई डू वी नीड अ 500 GB स्टोरेज इन एन ऑफिस डेस्कटॉप और लैपटॉप? क्या हम वेस्ट कर रहे हैं स्टोरेज 500 GB ले रहे हैं? फर्स्ट, वी आर वेस्टिंग ऑन अवर मनी, 500 GB वाले कॉन्फ़िगरेशन महंगी होगी. सेकंड, वी आर वेस्टिंग ऑन अवर
किस पे वेस्ट कर रहे हैं? वी आर वेस्टिंग ऑन अवर एनर्जी कंजम्पशन. जितना जीबी है उतना इंडेक्सिंग को, डेस्कटॉप को, प्रोसेसर को टाइम ज्यादा लगेगा, रिड्यूसिंग द स्पीड इन द लॉन्ग रन जब डाटा बढ़ेगा. थर्ड, व्हाट वी आर वेस्टिंग ऑन, कि जब वो स्टोरेज डिस्कार्ड होगी वो ई वेस्ट बनेगी तो वो कहाँ जाएगी? उसमें भी केमिकल्स है, हजार्डियस सब्सटेंसेस है, वेयर इट विल गो. तो एक टीचर के लिए जो इंजीनियरिंग डिसिप्लिन में है, आई फील सो 40 to 60 जीबी इज मोर देन इनफ टू कीप द ऑफिशियल रिकॉर्ड. एंड मैनेजमेंट केसेस में जहां पे आपने वीडियो लेक्चर्स रखने हैं, वहां पे मे बी आपको सर्टेन मोर जीबीज की जरूरत हो, 300 GB, 200 GB. तो अगर आपने इतनी हार्ड डिस्क देनी है तो आप उसको एक सर्वर पे कॉमन प्लेस पे रखें. अगर इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट है, कंप्यूटर डिपार्टमेंट है, इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट है, तो एक सर्वर पे, एक जगह पे उसको, एक जगह 400 GB का स्पेस बना दे, वहां पे रखें. वहां से एक्सेशन आप दें अपने फैकल्टी को, और फैकल्टी एंड पे सिर्फ 20-30 GB की एक्सेस दें. आई वर्क विद महात्मा गांधी स्टेट इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, तो वहां पे क्या था कि अराउंड 120-30 एम्प्लॉयज थे, तो वहां पे हर एम्प्लॉय दूसरे एम्प्लॉय से कनेक्टेड था थ्रू माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक, आउटलुक से कनेक्टेड था, और ईच एंड पे उन्होंने सिर्फ 10 GB ऑफ स्टोरेज स्पेस अलाउ किया था. तो ये जो आपके कंप्यूटर्स डिपार्टमेंट है, दे कैन एक्सप्लोर द अपॉर्चुनिटी फॉर दिस टेक्निक इन देयर इंस्टीट्यूशंस, इन देयर डिपार्टमेंट. तो आप करके प्रेजेंटेशन देके अपने अदर डिपार्टमेंट्स में ये इंप्लीमेंट करवा सकते हैं. इस पे आप एक नेटवर्क प्लानिंग कर सकते हैं अपने ऑफिस में. आउटलुक को कितना हम आउटलुक की कंप्यूटर साइंस की बात करते हैं, हम बीटेक कंप्यूटर साइंस करवा रहे हैं बच्चों को, तो व्हाई डू नॉट यू यूज दैट डिजाइन आउटलुक बेस्ड प्रोजेक्ट, उनसे डिजाइन करवाएं कि जिससे वो एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट को लिंक करें, और स्टोरेज स्पेस आपके फैकल्टी एंड पे कम कम रहे, थोड़ी थोड़ी रखें जितनी रिक्वायर्ड. ओके, देन इज ऑप्टिमल टेम्परेचर मेंटेनेंस. नीदर योर सर्वर रूम्स शुड बी, अ क्लासरूम शुड बी ओवर हीटेड, नॉर दे शुड बी ओवर कूल्ड. टेम्परेचर ऑप्टिमाइजेशन, डिजाइन इनोवेशन इन कॉपरेशन फॉर एफिशिएंसी यूटिलाइजेशन. डिजाइन इनोवेशन की बात करें, इट कैन बी जो आपके रूम्स के डिजाइन है, लेबोरेटरीज के डिजाइन है, वो इको फ्रेंडली है, सनलाइट का प्रोविजन हो, प्रॉपर एयर का प्रोविजन हो, मोर एफिशिएंट पावर सप्लाई एंड हार्डवेयर. ठीक है, वैसे लैपटॉप्स जैसे परचेज करने, डेस्कटॉप की जगह. डाटा डी डुप्लीकेशन, हम ईमेल की बात करते हैं, स्पैम की बात करते हैं, तो ईमेल स्पैम वाला डाटा भी तो कहीं किसी सर्वर पे स्टोर हो रहा है, तो क्या हम उसको भी डिलीट करते हैं? हमें उसे भी कंट्रोल करना है कि डाटा जो है हमारा स्पैम फोल्डर में है, ईमेल्स बहुत ज्यादा भर गई हैं, उसको डिलीट करना है जो रिक्वायर्ड नहीं है. डेस्कटॉप वर्चुअलाइजेशन, इट कैन बी डन. लिक्विड वाटर कूलिंग अरेंजमेंट फॉर आईटी इक्विपमेंट्स, वी शुड यूज लिक्विड एंड वाटर इंस्टेड ऑफ योर केमिकल्स सब्सटेंसेस. एंड सम मोर टेक्नोलॉजीज आर देयर, सच एज स्पैम फिल्टरिंग, क्लाउड कंप्यूटिंग, सोलर एनर्जी यूज, एटसेट्रा. तो क्लाउड कंप्यूटिंग ये आजकल यूज हो रही है, आ रही है, इट इज एन इमर्जिंग एरिया. क्लाउड कंप्यूटिंग, यू कैन शेयर ऑल योर रिसोर्सेज, कैलकुलेशन और अदर सॉफ्टवेयर रिसोर्सेज ऑन वन क्लाउड, एंड यू कैन जस्ट यूज इट फ्रॉम योर एंड. तो कैन यू एक्सप्लॉइट दैट अपॉर्चुनिटी इन योर इंस्टीट्यूशंस? नेक्स्ट वी डिस्कस द समरी ऑफ प्रैक्टिसेस कंस्टीट्यूटिंग ग्रीन आईटी सर्विसेज परस्पेक्टिव. तो हम सर्विसेज परस्पेक्टिव बात करते हैं. फर्स्ट वन इज थिन क्लाइंट प्रोविजनिंग, सर्वर क्लाइंट मॉड्यूल जो हम बात कर रहे हैं. सेकेंड वन इज पावर एफिशिएंसी मॉनिटरिंग. तो पावर एफिशिएंसी मॉनिटरिंग का क्या मतलब है, कि जो मैंने सुबह बताया कि मैंने अपनी इलेक्ट्रिक प्रेस का भी कैलकुलेट किया है कि कितना किलोवाट आवर हम कंज्यूम कर सकते हैं, इलेक्ट्रिक डेस्कटॉप का भी मॉनिटर किया है. तो क्या आपके इक्विपमेंट है जो उनके आप पावर एफिशिएंसी को मॉनिटर करते हो? इट कैन बी मॉनिटर थ्रू टू वेज. वन वे इज बाय डाउनलोडिंग द सॉफ्टवेयर फ्रॉम द गूगल, कि जो सॉफ्टवेयर आपके कंप्यूटर की कितनी एनर्जी कंज्यूम कर रहा है वो बता रहे हैं. अनदर वे इज टू यूज क्लैंप मीटर, जो आपके इलेक्ट्रिक जेई इलेक्ट्रिकल है आपके इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में, उनसे सीख सकते हैं. क्लैंप मीटर यूज करके भी आप मेजर कर सकते हैं आप अपनी लैब का एनर्जी कंजम्पशन, अपने इंस्टीट्यूशन का एनर्जी कंजम्पशन. नेक्स्ट इज पावर मैनेजमेंट टूल्स सॉफ्टवेयर फीचर्स. पावर मैनेजमेंट टूल्स आर अवेलेबल, आप उनको डाउनलोड करें, इंस्टॉल करें, जो कि आपके पीसी को ऑटोमेटिकली पावर डाउन मोड में ले जाते हैं, ऑटोमेटिकली स्लीप मोड में ले जाते हैं, हाइबरनेट मोड में ले जाते हैं.
नेक्स्ट वन इज टाइम बेस्ड यूजेज पॉलिसीज. अगर मान लो आपने लाइब्रेरी में लैपटॉप्स कंप्यूटर्स रखे हैं, लैब में रखे हैं, तो इंस्टेड ऑफ टर्निंग देम ऑन फॉर थ्रू आउट द डे, पूरा दिन ना ऑन रखें, आप फिक्स कर दें दीज 3 आवर्स आर डेडिकेटेड फॉर यूजेस बाय द स्टूडेंट, तो वो 3 घंटे के दौरान यूज कर लें उसको. पावरिंग डाउन ऑफ आइडियल सिस्टम्स, जो भी आइडियल सिस्टम्स ऑन है उनको बंद करना है. आईटी यूज टू मॉनिटर एंड रिड्यूस कार्बन फुटप्रिंट, आईटी को ही यूज करना है, कार्बन फुटप्रिंट को मॉनिटर भी करना है और रिड्यूस भी करना है. रिटायरिंग ओल्ड इनएफिशिएंट इक्विपमेंट्स, अगर आपको लगता है कि इक्विपमेंट बहुत पुराना हो गया, अब इस एनर्जी बहुत कंज्यूम कर रहा है और ये इसका इसको हम यूजेबल फॉर्म में नहीं ला सकते दोबारा, तो उसको फिर डिस्कार्ड कर लें, बट दैट ऑल्सो अंडर टेक बैक अरेंजमेंट जो हमने सोर्सिंग में डिस्कस किया. नेक्स्ट इज गो ग्रीन पॉलिसीज, इंसेंटिव्स फॉर द एम्प्लॉयज. क्या जैसे मैंने बताया कि 12 कंट्रीज में एचआर के साथ लिंक्ड है ग्रीन आईटी, ग्रीन परफॉर्मेंस, तो क्या आप अपने एम्प्लॉयज के लिए ये लिंक आप बना सकते हैं? अगर बनाएं तो अपने एम्प्लॉयज को इंसेंटिव दे दें, एक प्रमोशन में एक इसको भी एज अ पॉइंट इंट्रोड्यूस कर दें एनर्जी सेविंग का, अदरवाइज उनको इंसेंटिव दे दें थोड़ा सा, कोई डे सेलिब्रेट कर लिया, बेस्ट एम्प्लॉय ऑफ द ईयर निकाल लिया ऑन ग्रीन पैरामीटर्स, यू कैन हैव दिस काइंड ऑफ मोटिवेशनल टेक्निक्स, स्ट्रेटजीज, पॉलिसीज आल्सो. ओके, नाउ वी डिस्कस समरी ऑफ प्रैक्टिसेस कंस्टिट्यूटिंग ग्रीन आईटी एंड ऑफ आईटी लाइफ मैनेजमेंट पर्सपेक्टिव. तो इसकी बात करें एंड ऑफ आईटी लाइफ साइकिल की, एनवायरमेंटल फ्रेंडली डिस्पोजल प्रोविजंस, रिस्पॉन्सिबल रिसाइकलिंग, रीयूजिंग फॉर रिवेस्ट रिडक्शन, रिफर्बिशमेंट इनिशिएटिव्स, ट्रांसफर डोनेशन ऑफ ओल्ड इक्विपमेंट. तो हमने बात किया जो चीजें रिसाइकल हो हमें उन्हें वापस भेज देना है, जो चीजें रीयूज हो सके उसे रीयूज करना है. अगर मान लो मेरे डेस्कटॉप कंप्यूटर के स्क्रीन ठीक है, प्रोसेसर चेंज होने वाला है, तो आई शुड गो फॉर रिप्लेसिंग दैट प्रोसेसर ओनली, आई शुड नॉट गो फॉर रिप्लेसिंग द स्क्रीन, वी शुड रीयूज इट, रिफर्बिश. अगर कोई चीज निकल के यूज होती है, अगर प्रोसेसर की क्लॉक स्पीड बहुत कम है, रैम कम है, बट उसका आई कैन वी कैन यूज इट स्टोरेज स्पेस, सो उसको निकलवा के आप नए कंप्यूटर में असेंबल लगवा सकते हैं. नेक्स्ट इज ट्रांसफर डोनेशन ऑफ ओल्ड इक्विपमेंट. अगर हम कुछ भी ना कर पाए, वी फील हेल्पलेस कि ये मेरा काम है ही नहीं, ये मेरी ऑर्गेनाइजेशन का काम है, मेरे इंस्टीट्यूशन का काम है, मेरे एचओडी का काम है, देन आप क्या करें कि अपने डेस्कटॉप या लैपटॉप को डोनेट कर दें किसी ऑर्फनेज में, किसी ऑर्फनेज में डोनेट कर दें, किसी आप अपने ओल्ड एज होम में कर दें, एंड किसी स्टूडेंट्स की ड्यूटी लगा दें, या खुद एक दिन जाके उनको समझाएं हाउ टू ऑपरेट इट, सो दैट दे कैन ऑल्सो हैव द फील ऑफ आईटी, कुछ वो सॉन्ग्स प्ले कर लें, कुछ गेम खेल लें, दैट यू कैन डू इंस्टेड ऑफ मेकिंग इट एज ई वेस्ट. अगर वो यूज हो सकता है तो उसको इस वे में भी आप कर सकते हैं. देन यहाँ पे एक और मोबाइल्स की भी बात करूंगा, कहना चाहूंगा कि हम मोबाइल्स का, सभी ने आईफोन्स रखे होंगे, मैक्सिमम ऑफ अस हैव टुडे सैमसंग फोन्स, गैलेक्सीज, टैब्स एंड आईफोन्स. तो फॉर व्हाट पर्पस वी आर यूजिंग इट, हम आईफोन तो ले रहे हैं बट वी आर यूजिंग इट ओनली फॉर लिसनिंग म्यूजिक, म्यूजिक को लिसन कर रहे हैं, दैट इज द यूज फॉर इट. आजकल मैंने देखा क्या कर रहे हैं, वाइबर यूज कर रहे हैं, कुछ व्हाट्सएप यूज कर रहे हैं. तो जब मैं देखता हूं फॉर व्हाट पर्पस वी आर यूजिंग इट, कि मोबाइल फोन की बेसिक फंक्शनैलिटी वाज टू मेक अ कॉल एंड दैट्स इट, डू यू एग्री, इट वाज टू मेक अ कॉल एंड रिसीव अ कॉल, एंड उसके लिए हम 2000 का एक इक्विपमेंट खरीद सकते थे, एंड हायर एंड के लिए कोई अदर थिंग्स ले सकते थे. अगर म्यूजिक लिसन करना है, आईपॉड इज द राइट थिंग फॉर इट. तो आप क्या कर रहे हैं, पहले तो 15,000-20,000 का मोबाइल फोन परचेज करते हैं, देन 25,000-30,000, वी वेस्ट अवर मनी, देन वी आर, व्हाट वी आर डूइंग, वी आर यूजिंग इट फॉर लिसनिंग सॉन्ग्स, एडिंग टू ई वेस्ट ऑल्सो, पुराने मोबाइल को डिस्कार्ड नहीं करते. व्हाट आई एम डूइंग, आई एम सजेस्ट यू वन मेथड, जो इन द इस सेशन को, इस चीज को एंड करने में, कि मैंने जब ये इंस्टीट्यूट ज्वाइन किया NIEEE चंडीगढ़, तो मेरे को जब डिफरेंट प्रोग्राम्स कोऑर्डिनेट करने जाता था, यहाँ पे विजिट्स बहुत रहती थी, तो जब भी एक प्रोग्राम मैं फिनिश करता था तो आके जब बिल्स सेटल करने होते थे तो मेरे को उसकी फोटो कॉपी लेनी पड़ती थी. तो मेरे को एक प्रोग्राम के बिल सेटल करने के लिए 30 फोटो कॉपीज लेनी पड़ती थी, 30 से 40. तो इट मीन्स 30 से 40 फोटो कॉपी की, तो मैंने क्या वेस्ट किया,
I wasted paper, I wasted ink, I wasted energy also. So what I did, कि मैंने भी एक Samsung का फोन लिया था, मेरे वाइफ ने मेरे को गिफ्ट किया था, तो मैंने कहा यार म्यूजिक सुनना ही इसका काम थोड़ी है, म्यूजिक का कोई सॉन्ग नहीं मैंने रखा भी था. हाँ ठीक है, उसका जो इंटरनेट बेस्ड एप्लीकेशन जरूर रखी है, दैट ऑल्सो आई यूज फॉर कम्युनिकेटिंग द थिंग्स, लेक्चर्स और इंटरेक्टिंग विद द प्रोफेशनल कलीग्स. तो उसमें मैं क्या करता हूँ, जो बिल्स की है फोटोज क्लिक कर लेता हूँ, क्योंकि बिल्स की कॉपी मेरे को कब तक चाहिए, जब तक वो मेरी पेमेंट रियलाइज नहीं हो जाती या अकाउंट सेटल नहीं हो जाता अकाउंट्स ऑफिस में. व्हाट आई डू, आई क्लिक फोटोग्राफ्स ऑफ दोस 30 पेजेस. तो जब विद इन नेक्स्ट 20-30 डेज वो मेरे बिल्स सेटल हो जाते हैं, मेरे को मनी मिल जाता है, जब अकाउंट क्लोज हो जाता है, तो आई डिलीट दोस फोटोग्राफ्स. इट मीन्स आई हैव आइडेंटिफाइड द पॉजिटिव यूज ऑफ माई मोबाइल फोन. डू वी डू इट? Do we think about it? We should. Okay. Next, highlighting green IT potential and linking it to the IT product life cycle. तो हम यहाँ से green IT potential तो बहुत बताया गया है. यहाँ पे बताया गया कि it can be a million billion based industry. इसमें money बहुत है. तो इसमें मैं अब short में we will try to link it with the IT product life cycle. उसके अंदर कौन कौन से रेलिवेंट स्टैंडर्ड्स हैं वो ब्रीफली डिस्कस करेंगे, सो दैट द पर्सन हु विश टू वर्क इन दिस एरिया, हु विश टू वर्क थ्रेटिकली और प्रैक्टिकली इन दिस एरिया, कैन विजिट दोज वेबसाइट्स एंड डेवलप फर्दर नॉलेज. तो यहाँ पे पहली चीज है, जब आईटी प्रोडक्ट लाइफ साइकिल की बात करें तो पहला होता है द डेवलपमेंट फेज. इट एम्ब्रेसिस यूजिंग ग्रीन मटीरियल एंड सीकिंग एनर्जी एफिशिएंसी कंजम्पशन टू डिजाइन एनवायरमेंटल फ्रेंडली सिस्टम्स एंड कंप्यूटर्स. तो कंप्यूटर में भी मरकरी का अमाउंट रहता है, लेड का अमाउंट रहता है सीपीयू में. तो हम उनको जो मटेरियल्स पॉइजनस हैं उनके यूज को कम करना है. कैन वी मेक रिप्लेस इट विद अ ग्रीन मटेरियल, एनवायरमेंटल फ्रेंडली मटेरियल? क्या हम एनर्जी एफिशिएंसी रिड्यूस फोकस्ट कर सकते हैं, ला सकते हैं? हमने अपने स्टूडेंट से ऐसे प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं, ऐसे कंपोनेंट्स बना सकते हैं प्रोडक्ट्स जो कि एनर्जी एफिशिएंट है. वो डेवलपमेंट फेज में आएंगे, concerned with the development of the product or service. Second is the production phase. It focuses on energy saving to realize cost savings and reduction of carbon emissions to lessen the impact on the environment. Producing at lower cost aims to lessen energy use while reducing the CO2 emission tends to use subsidized energy sources such as solar panels. Production phase mein kya aayega? Hamare jo production plants hain, processes hain, wo environment friendly hone chahiye. क्या वो सॉइल को पोल्यूट तो नहीं कर रहे, वाटर को पोल्यूट तो नहीं कर रहे? यूजेस फेस, इट रेफर्स टू ऑर्गेनाइजेशन इटसेल्फ. इसमें ऑर्गेनाइजेशन का लीडर्स का रोल आता है, डायरेक्टर्स का, एचओडीज का. एम्प्लॉय बिहेवियर, एक तो हमें ऑर्गेनाइजेशन तो कहेगी आप एनर्जी सेव करो, बट हमारा इंडिविजुअल बिहेवियर क्या है, हम क्या एग्जिबिट कर रहे हैं? इक्विपमेंट, हमारे इक्विपमेंट क्या है, गैजेट्स कौन से यूज कर रहे हैं? एंड इंफ्रास्ट्रक्चर, हमारे आसपास का बिल्डिंग डिजाइन कर. To implement a green IT strategy, the management needs to draw up a new process and implement new standards, not only in terms of IT infrastructure, but also in terms of individual use. So, hum kya keh rahe hain ki organization ko akela infrastructure ko monitor, plan aur modify nahi karna, systems ko bhi redesign karna hai, modify karna hai, in align with. Last one is disposable phase. It is the most crucial phase and it primarily depends on the government's involvement in the enforcement of regulations and motivating the companies to invest in products which can have a second life. Yani ka matlab ki yahan pe government ka role bhi play karta hai, but no doubt abhi governmental initial stages ke hain, corruption ke karan hum utna role play nahi kar pa rahe, but aane wale time mein certainly the things are going to change. NISTED hai, National Institute of Science Technology and Advanced Studies kuch karke hai in Delhi. NISTED, they have conducted a survey study on green jobs by 2050. So, जब मैं भी ये कहता हूँ कि आने वाला जब sustainable India की बात करें, हम अपने president अब्दुल कलाम जी ex-president की बात करते हैं, उनके vision की to make it developed by 2022 or 25, so it will not be done on the money alone. It will not be done on the minds alone. It will be done achievable only if our growth is sustainable. In line with the environment, whether it is our academic teaching, whether it is student learning, or whether it is our jobs in IT companies or banks. Okay, viewing each phase of IT product life cycle from a green lens,
This section enlists some of the important technologies, practices, policies, and the potential regulations that may directly or indirectly contribute to greening of the just described phases of IT product life cycle. तो इसमें बात करते हैं IT development phase. The development phase में key concern क्या है for greening? The IT development phase is removal of toxins from product. Toxins, toxic products हैं उनको remove करना है products में से material को. तो यहाँ पे मैंने वो बात किया था ROHS का. Restriction of the use of certain hazardous substances in electrical and electronic equipment. ROHS directive is there. You can visit their website. Next one is IT production phase. So when we say production phase, one of the alternatives for greening the IT production involves the use of green power such as solar photovoltaic, wind, hydro, and other clean coal technologies. As per EPA, Environmental Protection Agency is there. Green power products are of three types: renewable electricity, renewable energy certificates, and on-site renewable generation. So, three types of EPA product leke aata hai. Ek to kya hai? Ki wo electricity produce karte hain jo ki environmental friendly way mein hai. Jaise Jaiprakash Hydropower Limited hai, JPHL. So, wo aapka Himachal mein electricity banate hain through hydro sources, Satluj ke water ko flow ko use karke, and they are transmitting it to the companies in Gurgaon. So, ek renewable electricity. Renewable electricity certificates. अगर हम on-site generation करते हैं, हम वहाँ पे अपने institution में एक plant लगवा सकते हैं उनसे, जो कि renewable energy से generate करे energy, and that will be the focus under production phase. When we say IT users phase, उसमें सब कुछ आ जाता है, sourcing, operation, services, end of IT life cycle. Users में हर जगह हमारा role आएगा, selecting green supplier, laptops as alternative to desktop. Server virtualization, print optimization, equipment like turning off policy, video conferencing, use of cloud computing, etc. So, यहाँ पे relevant standard क्या है? Code of conduct on data centers, energy efficiency is there. Second is the Green Grid Consortia is there. You can visit their website and become a member and get updates about this area. Electronic Product Environmental Assessment Tool, EPA8 is there that registers the products under categories in the United States, and disposable phase is there. So disposable mein kya aega? Reduction in computing, use of computer resources, both in number and amounts necessary to accomplish the same task, reusing for waste reduction, and increasing the product lifespan, responsible recycling, or transfer donation of old equipment. So yahan pe relevant standard kya hai? Jiske under humme waste disposable karna hai. अगर देखना है तो वेस्ट इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट डायरेक्टिव WEEE डायरेक्टिव इज हियर. विद दिस वी एंड दिस सेशन. नाउ आई एम ओपन टू क्वेश्चंस एंड एनी क्वेश्चंस फ्रॉम एनी ऑफ द पार्टिसिपेंट्स एनी ऑफ द सेंटर्स. थैंक यू सर. ओके एनी क्वेश्चंस? एनी क्वेश्चन? नो सर थैंक यू. ओके थैंक यू. फ्रॉम देशभक्त ग्रुप? No, sir. Okay. Thank you, sir. From Mewar Center. Okay, Mewar. Thank you, sir. कल कितने बजे स्टार्ट होगा सर ये? Next session. Tomorrow? हाँ, yes, sir. Tomorrow 9:30. 9:30 will be the time. अगर कुछ change हो, लोगों coordinators को convey कर दिया. Thank you. Okay, thank you, sir.